ଭାଷା ସାହିତ୍ୟ ବିଭାଗର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ This call is now being ଏହା ନିଶ୍ଚିତ recorded. ଭାବରେ ଏକ ସ୍ୱାଗତଯୋଗ୍ୟ ପଦକ୍ଷେପ। ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅଭିନନ୍ଦନ, ଶୁଭେଚ୍ଛା ଏବଂ ଧନ୍ୟବାଦ ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ଆଉ ଏଇ ଯେଉଁ ବିଷୟ ଗୁଡ଼ିକ ରଖାଯାଇଛି, ଅତି ଚମତ୍କାର ବିଷୟ, ଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତି ବିଷୟରେ, ଯେଉଁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଉତ୍ପତ୍ତି, ଜଗନ୍ନାଥ କ'ଣ, ଦୈନନ୍ଦିନ ରୀତିନୀତି, ଭୋଗ ଏବଂ ଦ୍ୱାଦଶ ଯାନିଯାତ୍ରା, ଏଇସବୁ କଥା ଯେଉଁ ଆମର ପାଠ୍ୟଭୁକ୍ତ ହେଇଛି, ଏବଂ ଯେଉଁ କୋର୍ସ ବା ଯେଉଁ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ ଗୁଡ଼ିକ ଲିଖିତ ଆକାରରେ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯାଇଛି, ତାହା ମଧ୍ୟ ଅତି ଚମତ୍କାର ହେଇଛି। ସଂକ୍ଷିପ୍ତରେ ବା ସଂକ୍ଷେପରେ ପିଲାମାନେ ଯେମିତି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ବିଷୟରେ ଜାଣିବେ, ଜଗନ୍ନାଥ ଆମର କେବଳ ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ନୁହନ୍ତି, ସେ ଜଣେ ରାଷ୍ଟ୍ର ଦେବତା, ଓଡ଼ିଆ ଜାତିର ପରମ ଆରାଧ୍ୟ ଦେବତା, ଏବଂ ଓଡ଼ିଆ ଜାତିର ରକ୍ତ ମାଂସ ଶିରା ପ୍ରଶିରା ଭିତରେ ମହାପ୍ରଭୁ ରହିଛନ୍ତି। ଏ ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗତର ନାଥ ଜଗନ୍ନାଥ ଏକମାତ୍ର କଳିଯୁଗର ଠାକୁର, ଯାହାଙ୍କ ଦେହରେ ବ୍ରହ୍ମ ସ୍ଥାପନ ହେଇଛି। ବ୍ରହ୍ମ ସ୍ଥାପନ ହେବା ଫଳରେ ସେ ଜୀବନ୍ତ ହେଇ ଉଠୁଛନ୍ତି, ଅନ୍ୟ କୌଣସି ଦେବଦେବୀଙ୍କ ଦେହରେ ବ୍ରହ୍ମ ସ୍ଥାପନ ହୁଏ ନାହିଁ। ଏଇ ଯୋଉ ବ୍ରହ୍ମ ସ୍ଥାପନ ହେଇଛନ୍ତି, ଏଥିରୁ ଜଣାପଡ଼େ ସେ କେବଳ ଜଣେ ଦେବତା ନୁହନ୍ତି, ଚାରିକାନ୍ଥ ଭିତରେ ଆବଦ୍ଧ ଜଣେ ସାଧାରଣ ଦେବତା ନୁହନ୍ତି। ସେ ଏଭଳି ଏକ ଦେବତା, ସକାଳୁ ଉଠନ୍ତି, ଦାନ୍ତ ଘଷନ୍ତି, ନିତ୍ୟକର୍ମ ସାରନ୍ତି, ସକାଳ ଧୂପ କରନ୍ତି, ମଧ୍ୟାହ୍ନ ଧୂପ କରନ୍ତି, ସନ୍ଧ୍ୟା ଧୂପ କରନ୍ତି, ରାତ୍ର ପହୁର ବଡ ସିଙ୍ଗାର ଧୂପ ବଡ ସିଙ୍ଗାର ବେଶ କରନ୍ତି। ଏଇ ଯୋଉ ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନ ରୀତିନୀତିକୁ ଆମେ ପର୍ଯ୍ୟାଲୋଚନା କଲେ ଜାଣିପାରିବା ଯେ ମହାପ୍ରଭୁ ହଉଛନ୍ତି ଜଣେ ମଣିଷ, ମାନବବାଦର ଦେବତା, ମାନବବାଦୀ ଦେବତା। ଏ କଳି ଯୁଗରେ ଯୋଉ ବିଭିନ୍ନ ଅବତାର ସବୁ ରହିଛି, ଆମ ସତ୍ୟ ଯୁଗରେ ସ୍ୱୟଂ ନାରାୟଣ, ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ସ୍ୱୟଂ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ରଘୁନାଥ, ଦ୍ୱାପର ଯୁଗରେ କୃଷ୍ଣ ଗୋପୀନାଥ, କଳି ଯୁଗରେ ହେଉଛନ୍ତି ସ୍ୱୟଂ ଜଗନ୍ନାଥ କଳିକି ରୂପ ଧରି ଆସୁଛନ୍ତି। ଏଇ ଯୋଉ ଚାରୋଟି ଯୁଗରେ ଯୋଉ ଚାରୋଟି ରୂପ ବା ଅବତାର ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଇଛି, ତନ୍ମଧ୍ୟରେ ଏଇ ଯୋଉ କଳି ଯୁଗରେ କଳିକି ରୂପ ଧାରଣ କରି ମହାପ୍ରଭୁ ପରମବ୍ରହ୍ମ ଦାରୁ ବ୍ରହ୍ମ ପୂର୍ଣ୍ଣ ବ୍ରହ୍ମ ରୂପରେ ସମଗ୍ର ମାନବ ଜାତିର କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ଯେଭଳି ଆବିର୍ଭୂତ ହେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ରୂପ ଅନନ୍ୟ, ବେଶ ଅନନ୍ୟ, ତାଙ୍କର ଚଳଣି ଠାଣି ମଧ୍ୟ ଅନନ୍ୟ, ଏବଂ ସେ କେତେବେଳେ କୋଉ ରୂପରେ କାହାକୁ ଦର୍ଶନ ଦିଅନ୍ତି, କାହାକୁ କିଭଳି ଭାବରେ ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗର ହାତ ବଢେଇ ଦିଅନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ହିଁ ଜଣା। କାରଣ ଆମର ସର୍ବଂ ରହସ୍ୟ ପୁରୁଷୋତ୍ତମସ୍ୟ ଦେବୋ ନ ଜାନାତି କୃତଃ ମନୁଷ୍ୟ। ତେଣୁ ଦେବତାମାନେ ଯାହାଙ୍କର ସ୍ୱରୂପ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚିନ୍ତା କରିକିରି ବିଫଳ ହେଇଛନ୍ତି, ସାଧାରଣ ରକ୍ତ ମାଂସ ଦେହଦାରେ ମଣିଷ ତାଙ୍କୁ କିଭଳି ଅନୁଭବ କରିପାରିବ। କିନ୍ତୁ ଚର୍ମଚକ୍ଷୁରେ ରକ୍ତ ମାଂସ ଦେହଧାରୀ ମଣିଷ ଭାବରେ ଆମେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଯେଭଳି ଭାବରେ ଶ୍ରଦ୍ଧା, ଭକ୍ତି, ବିଶ୍ୱାସର ସହିତ ଡାକିବା, ତାଙ୍କୁ ଆମେ ସେଇଭଳି ପାଇପାରିବା। ଇଏ ହେଉଛି ଭାବ, ଭକ୍ତି, ବିଶ୍ୱାସର କଥା। ସିଏ ହେଉଛନ୍ତି ଭାବକୁ ନିକଟ, ଅଭାବକୁ ଦୂର। ଏଇ ଯୋଉ ଜଗନ୍ନାଥ ଜଗତର ନାଥ ଭାବରେ ଆମେ ତାଙ୍କୁ କାଳ କାଳ ଧରି ଉପାସନା କରି ଆସୁଛୁ, ଇଏ ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ। ଖ୍ରୀଷ୍ଟୀୟ ନବମ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଯେତେବେଳେ ଓଡ଼ିଶାର ରାଜା ସୋମବଂଶୀ ଯଯାତି କେଶରୀ ଯେତେବେଳେ ଓଡ଼ିଶାର ରାଜା ଥିଲେ, ସେତେବେଳେ 144 ବର୍ଷ ଯୋଉ ପାତାଳି ହେଇଥିଲେ ସୋନପୁରର ଗୋପାଳୀ ଗ୍ରାମରେ, ତାଙ୍କୁ ସେ ଉଦ୍ଧାର କରି ଆଣିଥିଲେ। କାହା ସମୟରେ ପାତାଳି ହେଇଥିଲେ ନା ଭୌମକର ବଂଶୀ ଶୋଭନ ଦେବଙ୍କ ରାଜତ୍ୱ କାଳରେ ଯୋଉ 144 ବର୍ଷ ପାତାଳି ହେଇଥିଲେ, ସେତିକିବେଳେ ଉଦ୍ଧାର କରିବା ପାଇଁ ଯାଇଥିଲେ ଓଡ଼ିଶାର ଯେ ସୋମବଂଶୀ ରାଜା ଯଯାତି କେଶରୀ, ସେ ତାଙ୍କୁ ଖୋଜିଛନ୍ତି, ଚାରିଆଡେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପଚାରିଛନ୍ତି, ଏବଂ ଯାଇକିରି ସୋନପୁରରେ ପହଞ୍ଚନ୍ତି, ସୋନପୁରରେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ପଚାରିଛନ୍ତି। ସେଠି ଲୋକମାନେ କହିଲେ ଯେ ଏଇଠି ଆମ ବାପ ଅଜା କହନ୍ତି ଦିଅମରେଇ ଏଇ ବରଗଛ ତଳେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ପୋତିଥିଲେ, ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ମାଟି ଖାଇ ଛିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ହେଇଥିବା ମୂର୍ତ୍ତିକୁ ଉଦ୍ଧାର କରି ନବ କଳେବର କରେଇକିରି ଆଣିକିରି ପୁରୀରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିଥିଲେ, ଏବଂ ଯୋଉ 38 ହାତର ଦେଉଳ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିଥିଲେ ତାହା ଗୁଣ୍ଡିଚା ବାଡ଼ି, ଜନକପୁରୀ, ଜନ୍ମବେଦୀ, ଆଡ଼ପ ମଣ୍ଡପ, ତାହା ହିଁ ହେଉଛି ତାଙ୍କର ଜନ୍ମସ୍ଥାନ। ଏବଂ ଯେତେବେଳେ 10ମ-11ମ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଗଙ୍ଗବଂଶୀ ରାଜା ଚୂଡ଼ଗଙ୍ଗ ଦେବ ଯେତେବେଳେ ମନ୍ଦିର ନିର୍ମାଣ କଲେ, ଏବଂ ତୃତୀୟ ଅନଙ୍ଗ ଭୀମ ଦେବଙ୍କ ସମୟରେ 3ୟ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଯେତେବେଳେ ମନ୍ଦିର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଲା, ମନ୍ଦିର ନିର୍ମାଣ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଲା, ତାପରେ ଏଇ 38 ହାତର ଗୁଣ୍ଡିଚା ମନ୍ଦିରରୁ, ଆଡ଼ପ ମଣ୍ଡପରୁ, ଜନକପୁରୀରୁ ତାଙ୍କୁ ଆଣିକିରି ପୁରୀ ବଡ ଦେଉଳରେ 100 ହାତ ଦେଉଳ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଉ ଦେଉଳ ରହିଛି ସେଇ ଦେଉଳରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କଲେ, ଏବଂ ତା ପରଠାରୁ ରଥଯାତ୍ରାର ଆରମ୍ଭ ହେଇଛି। ଅର୍ଥାତ୍ ଜନକପୁରୀ ଜନ୍ମସ୍ଥାନରେ ସେ ଆସି ଆବିର୍ଭୂତ ହେଲେ, ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ନେଇକିରି ପୁରୀରେ ବଡ଼ଦେଉଳରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କଲେ, ଏବଂ ବଡ଼ଦେଉଳ ହେଲା ତାଙ୍କର କର୍ମଭୂମି। ତେଣୁ କର୍ମଭୂମିରୁ ଜନ୍ମଭୂମିକୁ, ଜନ୍ମଭୂମିରୁ କର୍ମଭୂମିକୁ ଏ ଯୋଉ ଯାତ୍ରା ମହାପ୍ରଭୁ କଲେ ବର୍ଷରେ ଥରେ, ତାହା ହେଉଛି ରଥଯାତ୍ରା, ଅତୀତ ପାବନ ଯାତ୍ରା, ନବଦିନାତ୍ମକ ଯାତ୍ରା, ଏବଂ 9 ଦିନ ପାଇଁ ମହାପ୍ରଭୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ଇଏ ଯୋଉ ଯାତ୍ରା କଲେ, ଏଇ ଯାତ୍ରା ହେଉଛି ଜନ୍ମଭୂମି ପ୍ରତି ସମସ୍ତଙ୍କର ମୋହ ରହିବା ଦରକାର।
जन्म माटी प्रति समस्त निष्ठा एकाग्रता आंतरिकता रहा दरकार कही जन्म माटी को भूली जावा उचित नुहे से मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र कही जननी जन्मभूमि स्वर्गादपि गरीयसी तेणु जननी जन्मभूमि माँ माटी मातृभाषा को कहीं भूली जावा उचित नुहे से वर्षरे थरे महाप्रभु तांकर कर्मभूमि श्रीमंदिर जाउचंती कौटि की ना जनकपुरी को आड़प मंडप को गुंडीचा मंडप को आपण माने जानती तार पार्श्वरे जो रही नृसिंह मंदिर कूल लक्ष्मी मस्तक अनंत सी हूँ नृसिंह से हूँ आदि नृसिंह एवं ये जो नृसिंह को आनी प्रथम स्थापन करते सब वंशी राजा जजाति केशरी एवं जजाति केशरी कूल देवता थे नृसिंह जो दशवतार भितर चतुर्थ अवतार जो नृसिंह अवतार रही नृसिंह को कूल देवता नृसिंह को श्रीपुर उद्धार कर प्रथमे श्रीमंदिर श्रीमंदिर निकटवर्ती जो गुंडीचा मंदिर रही गुंडीचा बाड़ी रही गुंडीचा बाड़ी बाम पट को जो नृसिंह अच्छा से नृसिंह को प्रतिष्ठा करने पर क्षेत्र ना हमला पुरुषोत्तम क्षेत्र एवं पुराणा कालिया लोक मैंने से क्षेत्र को पुरस्तम पुरुषोत्तम क्षेत्र कहती जगन्नाथ क्षेत्र बोली कहीं कहती ना एवं नवम शताब्दी पूर्व पुरी रे जगन्नाथ पूजा पा नए जो कहु मालवर राजा इंद्रदम्न आनी प्रतिष्ठा कले स्कंद पुराण उत्कलखंड पुरुषोत्तम आत्मे जो मालवर राजा इंद्रदम्न कथा कहती से इंद्रदम्न होती सोमवंशी जजाति केशरी इतिहास जो जजाति केशरी बना रही जो जजाति केशरी पुरी राणी प्रतिष्ठा करते माधलापांजी द्वितीय इंद्रदम्न कहुए तेनाली माधलापांजी वर्णित द्वितीय इंद्रदम्न एवं द्वादश त्रयोदश शताब्दी रचित स्कंद पुराण उत्कलखंड जो मालवर राजा इंद्रदम्न ये हूँ एक अभिन्न पुराण कथा को इतिहास सहित आम जो जोड़ी दबा ताले सोमवंशी जजाति केशरी हूँ प्रकृत इंद्रदम्न एवं जो जगन्नाथ को उद्धार करके आणिकी पुरी रे प्रतिष्ठा कले पक्षरे सब किंबदंती जोड़ दिगला ता पक्षरे विभिन्न प्रकार क्षेत्र महात्म्य जोड़ दिगला पुराण कथा को जोड़ दिगला से जो दारु भासी भासी आसला कृष्ण दरपड़ा पिंड जो समुद्र में मेली देले द्वारकारे ता समुद्र भासी भासी आसिकी बांक मुहाण बांकी मान लगला ताप राजा इंद्रदम्न सैन्य सामंत नहीं उद्धार कर आणले एवं चिंता करुचंती समय जन बुढ़ा बढ़ई विश्वकर्मा रूप से पहुंचले एवं से गोटे सर्त रखिले जे मते 15-14 दिन पर्यंत कहीं डाकिबो नाही अर्थात 14 दिन 21 दिन पर्यंत कहीं डाकिबो नाही 14 दिन पर्यंत जितने राजा इंद्रदम्न राणी गुंडीचा से आबद्ध कोठरी भितर कौन स्वर शब्द शुणी पारे ना एवं गुंडीचा राणी गुंडीचा कहले जे आमको पाप लगे से बुढ़ा बढ़ेटी जी ताकि रही कार्य करुच्ची बोधे मृत प्राय मरीगले कौन आमको पाप लगे तेणु राणी गुंडीचा परामर्श क्रमे जिते द्वार खोली अधा गढ़ा जो चतुर्था विग्रह श्री जगन्नाथ महाप्रभु बलभद्र महाप्रभु एवं भगिनी सुभद्रा महाराणी एवं तक आयुध पुरुष चक्रा सुदर्शन ये चतुर्था विग्रह अधा गढ़ा भाव रही पुराणर कथा ये हूँ किंबदंती कथा किंतु इतिहास कहूँ जे आमर जो परंपरा रही वृक्ष पूजा रु खंब पूजा रु दारू पूजा दारू पूजा रु दारू उपासना दारू देवता जगन्नाथ रे परिणत होती तेणु इतिहास तत्व को इतिहास तथ्य को पुराण भितर प्रयोग कर पुराण भितर प्रकाश करें पुराण भितर खंजीचु कारण इतिहास पुराण या भितर आम जब गवेषणा करवा सब गोटे सब एक तेणु आमर मध्य ओडिया संस्कृति भितर वृक्ष पूजा रही आमर एवं अश्वस्थ वृक्ष पूजा होती बट वृक्ष पूजा होती अँला गच पूजा होती बेल गच पूजा होती निंब गच पूजा होती एपरिक तुलसी वृक्ष पूजा करुच्छे चौरा बेले घर बाहरी गला बेले डाण पटे जो चौदह सती वृंदावती अच्छा वृंदावती देहरे मथान जो चोरा रही चौरा पूर्वक रोच पश्चिम मुहक रोच्च प्रत्येक घर आम देखुचे से वृंदावती हूँ से जलंधर सती जलंधर कथा जो आम पढ़ी पुराण में पढ़ीचे से उपाख्यान भितर जोड़ी दि जाएगी तेणु वृक्ष पूजा हूँ भारतीय संस्कृति उत्कल संस्कृति प्राचीनतम परंपरा तेणु वृक्ष पूजा जो वृक्षर अभाव पड़ा से खम्ब व गंडी पूजा हाला आपण मानक मुझे चित्र देखी जो निंब दारू निर्मित जगन्नाथ महाप्रभु से निंब दारू देखु बर्तमान गोटे गच मुझे देखा ये गच हूँ निंब गच एवं यही निंब गच भाई बहु गच आपण मानकर भारत बर्षर पूरपल्ली में पूजा पाँच एबे मध्ये आमे पूजा करुचु वास्तुरे वृक्ष पूजार परंपरा रही कौ दिगरे कौ वृक्ष रखिले शुभ से कथा उल्लेख रही तेणु वृक्ष पूजा हूँ प्राचीनतम परंपरा यही वृक्ष पूजार
କାଳକ୍ରମେ ବୃକ୍ଷର ଗଣ୍ଡି ପୂଜାର ପ୍ରଚଳନ ହେଲା। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛି, ଇଏ ହେଉଛି ଗୋଟେ ବୃକ୍ଷର ଗଣ୍ଡି, ବୃକ୍ଷର ଗଣ୍ଡି, ଇଏ ଗଣ୍ଡି ହେଉଛି ଖମ୍ବ, ଇଏ ଗଣ୍ଡି ହେଉଛି ଲିଙ୍ଗ, ଇଏ ଗଣ୍ଡି ହେଉଛି ନିରାକାର, ଇଏ ଗଣ୍ଡି ହେଉଛି ପ୍ରତୀକ ଧର୍ମୀ। ତେଣୁ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଯୋଉ କଳେବର ଆମେ ଦେଖୁଛେ, ଏ କଳେବରକୁ ଯଦି ବିବର୍ତ୍ତନ ଧାରାରେ ବିବର୍ତ୍ତନ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ଆଲୋଚନା କରିବା, ତାହେଲେ ବୃକ୍ଷ ପୂଜାରୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଗଣ୍ଡି ପୂଜା ବା ଖମ୍ବ ପୂଜା, ଇଏ ଖମ୍ବ ପୂଜାର ଉତ୍ପତ୍ତି ହେଇଛି। ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି ଯେ ଓଡ଼ିଶାର ପୁରପଲ୍ଲୀରେ ଏବଂ ଭାରତ ବର୍ଷରେ ବହୁ ଜାଗାରେ ଖମ୍ବ, ଖମ୍ବେଶ୍ୱରୀ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ଦଣ୍ଡ, ଏବେ ବି ଦେଖିବେ ଆପଣଙ୍କ ଲୋକ ନାଟକରେ ଲୋକ ନୃତ୍ୟରେ ଦଣ୍ଡ ପୂଜା ଦଣ୍ଡ ଯାତ୍ରାର ପ୍ରଚଳନ ଅଛି। ତେଣୁ ଏଇ ଖମ୍ବ କୁହନ୍ତୁ ଦଣ୍ଡ କୁହନ୍ତୁ, ଏବଂ ଏଇ ଯୋଉ ଖମ୍ବ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛି, ଇଏ ଖମ୍ବ ହଉଛି ଗୋଟେ ବିଶୁଦ୍ଧ ନିରାକାର ପ୍ରତୀକ ଧର୍ମୀ ଉପାସନା, ଯାହାର ମୂଳରେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ମଝିରେ ଯୋଉ ରହିଛି ଏଠି ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟିଏ ଖୋପ ରହିଛି, ଯୋଉ ଖୋପରେ ଆଦିମ ଅଧିବାସୀ ଶବରମାନେ ବ୍ରହ୍ମଙ୍କୁ ସ୍ଥାପନା କରୁଥିଲେ। ଏଠି ବ୍ରହ୍ମଙ୍କୁ ସ୍ଥାପନା କରିବା ଅର୍ଥ ହଉଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଉ ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଦେହରେ ଯୋଉ ବ୍ରହ୍ମ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରାଯାଏ ନବକଳେବର ସମୟରେ, ସିଏ ଏଠି ସେ ବ୍ରହ୍ମ ନୁହେଁ, ଏଠି ବ୍ରହ୍ମ ହଉଛି ଗୋଟେ କିଳା ପୋତିବା, ଗୋଟେ ଗୋଟିଏ ମାନେ ଲୁହାର କିମ୍ବା ଗୋଟେ ପିତ୍ତଳର ଗୋଟେ କଣ୍ଟା ପିଟିବାକୁ ତାକୁ କିଳକ କୁହାଯାଏ। ତାଙ୍କୁ ସେମାନେ ଆଦିମ ଅଧିବାସୀ ଶବର ମାନେ ତାକୁ ବ୍ରହ୍ମ ସ୍ଥାପନ ବ୍ରହ୍ମରୋପଣ ବୋଲି କହୁଥିଲେ। ଏବଂ ତୃତୀୟ କଥା ହଉଛି ସେଇ ଖମ୍ବ ଦେହରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛି ଯେ ଖମ୍ବ ଭିତରେ ଲିଙ୍ଗ ପୂଜା କେମିତି ପ୍ରତିଷ୍ଠା ପାଇଲା। ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି ଯେ ଯେତେବେଳେ ଶୈବ ଧର୍ମରେ ଲିଙ୍ଗ ଉପାସନା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ବିକଶିତ ହେଲା, ଖମ୍ବ ଭିତରେ ଲିଙ୍ଗ ରହିଥିଲେ, ଗୋଟିଏ ଲିଙ୍ଗ ଉପରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଲିଙ୍ଗକୁ ଓଲଟେଇ ରଖିଦେଲେ କଣ ଯେମିତି ବନେଇଲା, ଗୋଟିଏ ଖମ୍ବ ଭିତରେ ଆସିଲା, ଗୋଟିଏ ଖମ୍ବ ଭିତରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଖମ୍ବକୁ ଓଲଟେଇ ରଖିଦେଲେ ତା ହେଇଯାଏ ଗୋଟେ ଜଗନ୍ନାଥ ମୂର୍ତ୍ତି। ତେଣୁ ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ସହିତ ଲିଙ୍ଗରାଜ ବା ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ପୁରୀରେ ଲୋକନାଥ ଅଛନ୍ତି, ଇଏ ଲୋକନାଥ ସିଏ ହଉଛନ୍ତି ଜଗନ୍ନାଥ, ଇଏ ଜଗନ୍ନାଥ ସିଏ ହଉଛନ୍ତି ଲୋକନାଥ, ଉଭୟ ହଉଛନ୍ତି ଗଣର ଦେବତା, ଯାହାଙ୍କ ପାଖରେ ଜାତି ବଡ ନୁହେଁ ଜଗତ, ଯିଏକି ଜଗତରେ କେବଳ କଲ୍ୟାଣ କରିବା ପାଇଁ ମାନବ ଧର୍ମର ପ୍ରତିଷ୍ଠା ପାଇଁ ମାନବର କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ସିଏ ରୂପ ନେଇଛନ୍ତି, ଯାହାଙ୍କର ସବୁ ଅଛି କିଛି ନାହିଁ। ଭଗବାନ ଲିଙ୍ଗରାଜ ହଉଛନ୍ତି, ଭଗବାନ ଶିବ ହଉଛନ୍ତି, ଦେବଦେବ ମହାଦେବ ଦେବତା ମାନଙ୍କ ଗୁରୁ। ଏବଂ ପ୍ରଫେସର ଫଟୋଟା ଟିକେ ଉପରକୁ ଦେଖେଇବେ, ପିଲାଙ୍କୁ ଦେଖାଯାଉନି, ନହେଲେ କ୍ୟାମେରାଟା ମୁହଁଟା ଟିକେ ଆଉ ଟିକେ ତଳକୁ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଆପଣ ଦେଖଉଥିବା ଫଟୋ ଗୁଡାକ ପିଲାଙ୍କୁ ଦେଖାଯାଉନି ବୋଲି ସେମାନେ ବାସ ବାସ ହଁ ସେତିକିରେ ଦେଖାଯାଉଛି ଠିକ। ଇଏ ଇଏ ହେଲା ଆପଣଙ୍କର ବୃକ୍ଷ, ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ବର ଅଶ୍ୱସ୍ଥ ନିମ୍ବ ବେଲ ଯେତେ ପ୍ରକାର ବୃକ୍ଷ ପୂଜା ଥିଲା, ସେ ବୃକ୍ଷ ପୂଜା ହଉଛି ଆମର ଉତ୍କଳୀୟ ସଂସ୍କୃତିର ପରମ୍ପରା, ଭାରତୀୟ ସଂସ୍କୃତିର ପରମ୍ପରା। ତେଣୁ ବୃକ୍ଷ ପୂଜାର ପ୍ରାଚୀନ ଏଇଟା ହଉଛି ପ୍ରାକ୍ ବୈଦିକ ଯୁଗର ପରମ୍ପରା, ବୈଦିକ ଯୁଗରେ ମଧ୍ୟ ବୃକ୍ଷ ଉପାସନାକୁ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦିଆଯାଇଛି, ଏବଂ ଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିରେ ମଧ୍ୟ ବୃକ୍ଷ ଉପାସନାକୁ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦିଆଯାଇଛି। ଏବଂ ଏଇ ଯୋଉ ବୃକ୍ଷ ପୂଜାରୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ବୃକ୍ଷର ଅଭାବରେ ବୃକ୍ଷର ଗଣ୍ଡିକୁ ପୂଜା କଲେ, ଯେତେବେଳେ ଯାଯାବର ଜାତି ଭାବରେ ବୁଲୁଥିଲେ ବଣ ଜଙ୍ଗଲରେ, ସେତେବେଳେ ଯୋଉଠି ନିମ୍ବ ଗଛ ପାଉଥିଲେ, ଯୋଉଠି ଭଲ ଗଛ ପାଉଥିଲେ, ଅଶ୍ୱତ୍ଥ ବର ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ମୁନି ଋଷି ଆଶ୍ରମରେ ମଧ୍ୟ ଏଇ କଳ୍ପବଟ ଭଳି ବଟବୃକ୍ଷ ଅଶ୍ୱତ୍ଥ ବୃକ୍ଷର ପୂଜା ଉପାସନ ରହିଛି, ଗୀତାରେ ମଧ୍ୟ ଅଶ୍ୱତ୍ଥ ବୃକ୍ଷର ବର୍ଣ୍ଣା ରହିଛି, କଳ୍ପବଟ ଭଳି ବରଗଛର ମଧ୍ୟ ମହାତ୍ମ୍ୟ ବର୍ଣ୍ଣା ରହିଛି। ତେଣୁ ଏଇ ବୃକ୍ଷ ପୂଜାଟି କାଳକ୍ରମେ ଆପଣଙ୍କର ଖମ୍ବ ପୂଜାରେ ପରିଣତ ହେଲା, ସେ ଖମ୍ବ ହଉଛି ଇଏ ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଖମ୍ବ ପୂଜା। ଦେଖନ୍ତୁ ଦେଖିପାରିଲେ, ଦେଖାଯାଉଛି ଦେଖିପାରିଲେ, ଦେଖାଯାଉଛି ଆଉ ଟିକେ ଉପରକୁ, ଆଉ ଟିକେ ଉପରକୁ ହଁ ବାସ ହଉଛି ଖମ୍ବ। ମୁଁ ଯୋଉ ପ୍ରଥମେ ବୃକ୍ଷ ଦେଖେଇଥିଲି, ଇଏ ହଉଛି ବୃକ୍ଷର ଗୋଟେ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଫର୍ମ, ଗୋଟେ ବିକଶିତ ରୂପ, ଏବଂ ବୃକ୍ଷ ପରିବର୍ତ୍ତେ ବା ବୃକ୍ଷର ଅଭାବ ଦେଖାଦେବାରୁ, ସବୁବେଳେ ତ ଆଉ ବୃକ୍ଷ ମିଳିବନି, ତେଣୁ ବୃକ୍ଷର ଅଭାବରେ ବା ବୃକ୍ଷର ଅଭାବ ଯୋଗୁଁ ବୃକ୍ଷର ଗଣ୍ଡିକୁ ଆମେ ଦେବତା ରୂପରେ ଟିକେ ବାହାରକୁ, ଟିକେ ବାହାରକୁ କଲେ ଆପଣଙ୍କ ମୁହଁଟା ବି ଦିଶିବ, ଟିକେ ବାହାରକୁ ବା ସେଇ ପୋଜିସନରେ, ଠିକ ସେଇ ପୋଜିସନରେ ଆପଣ ମୁହଁ ବି ଦିଶୁଛି, ପିକ୍ଚର ବି ଦିଶୁଛି ଠିକ। ତେଣୁ ବୃକ୍ଷ ବଦଳରେ ବୃକ୍ଷର ଖମ୍ବ ବା ବୃକ୍ଷର ଗଣ୍ଡିକୁ ପୂଜା କରିବାର ପରମ୍ପରା ଓଡ଼ିଶାରେ ଦେଖାଗଲା। ଏବଂ ମଝିରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଚିହ୍ନ ରହିଛି, ଏଇଠି ବା ଏଇ ଜାଗାରେ ସେ ଆଦିମ ଅଧିବାସୀ ଶବର ମାନେ, ଆଦିବାସୀ ମାନେ ଯୋଉମାନେ ତାଙ୍କର ପୂର୍ବପୁରୁଷ ଅମଳରୁ ଯେତେବେଳେ ବୃକ୍ଷ ପୂଜା କରୁଥିଲେ, ବୃକ୍ଷର ଅଭାବରେ ଯେତେବେଳେ ବୃକ୍ଷର ଗଣ୍ଡିକୁ ପୂଜା କଲେ,
तारी मझीरे से माने सुनार कि रूपा लुहार कि गोटे ओजनदार गोटे केला पिटुले गोटे लुहा कंटा गोटे पिटिकी से हृदय रोपण करुले जहाँ आम परवर्त समय ब्रह्म बोली कह परवर्त समय मुझे देखी से ही वृक्ष मान जो गंडी से गंडी भितर आम बर्तमान देखा जा गंडी भितर आम गंडी भितर आम गोटे लिंग लिंग हूँ खम्ब आप देखते जो विशुद्ध लिंग देवदेव महादेव रूप हूँ निराकार प्रतीकधर्मी एवं लिंग आप देखिए जो भी सब अति प्राचीन जगह रही आप जो अमरनाथ कहतु आपणकर जिते सब हिमालय जो आपणकर जो नदी अच्छी जो मान सरोवर कैलाश पर्वत जो जगार देवदेव महादेव अच्छा से गुंफा भितर से बरफर लिंग कहतु बा गोटे काठ खम्बर लिंग कहतु बा गोटे पथर लिंग कहतु किंतु लिंग हूँ विशुद्ध निराकार प्रतीकधर्मी उपासना तेणु ये देखू गोटे लिंग उपये लिंग को ओल्टे रखाई अर्थात गोटे लिंग उपये ओलट लिंग रखिदेले ये हूँ लिंगाकृति विग्रह ये हूँ गोटे जगन्नाथ प्रारंभिक अवस्था प्राथमिक अवस्था एवं जगन्नाथ महाप्रभु जो क्रम विकास घटी वृक्ष पूजार किभली भाव घटी मुझे आपरे थोड़ी तेनालीरु देखने अनुभव करें प्रकृत में किभली भाव जगन्नाथ महाप्रभु हूँ निराकार प्रतीकधर्मी उपासना देखिपारे यही रूप को आम परवर्त समय आम गोटे साकार रूप देवाप चिंता करू साकार रूप किभली भाव देलु से देखी देखु ये हूँ परवर्त समय आम साकार रूप देलु जे लिंग बा महादेव हूँ स्वयं जगन्नाथ लिंग हूँ नाग एवं आप जानती जगन्नाथ आप जानती जगन्नाथ बड़ भाई बलभद्र हूँ अनंत अनंत हूँ महाकाल एवं से हूँ काल भैरव एवं सी हूँ रुद्र एवं सी हूँ स्वयं नाग एवं परवर्त समय तीन विग्रह को नागभूषित करागला जेहेतु लिंगाकृति बा लिंग को नागभूषित कर दिगला नागभूषित नाग हूँ निराकार प्रतीकधर्मी एवं नाग उपासना हूँ भारतीय संस्कृति प्राचीनतम उपासना एवं गोटे लिंग उपरे आउ गोटे लिंग को उल्टे रखिदेला जो चित्र बा जो प्रतीक जो भावना आम सृष्टि ये मनीषा भाविला जे आपको मुझे गोटे रूप करदे पारि या निराकार को साकार करदे पारि एवं निराकार बाला संतुष्ट करहब साकार धर्मी बाला संतुष्ट करहब ताफल से कौन कले ना जोड़ी आखि कले जो आखि हूँ चका आखि जो आखि हूँ नाग चक्षु नाग सापर आपण मैंने आखि देखिथे स्थिर हो नाग साप जो फणा टेकिकी थी से स्थिर थाए एवं से चक्षुरे शुणी पारे चक्षुरे देखि पारे एवं नागर दुईटी संपूर्ण आकर्षण हूँ चक्षु ये चक्षु जो महापुरुष महा मान महादेवता जगन्नाथ चक्षु को आम देखिले जेहेतु सी स्वयं नाग तेणु नाग रूप को आम जो दुईटी गोटे खम्ब भितर देखले तेणु नागर दुईट चक्षु को ये थोड़े देखो ये चक्षु दुटा हूँ नाग चक्षु नाग सापर प्रतीक भाव चक्षु दुईटी आम रखिले एवं जो उपर जो नाली अंश आप देखिए देखो ये जो नाली अंश हूँ जे सापटी जिते कुंडली काटिकी जो फणा टेक हुए से तार कुंडली अर्थात गोटे गोल पट्टी भाया देखा जाए और नाग सापर चक्षु दुईटी केवल देखा जाए तेणु पट्टी अंश एवं चक्षु दुईटी ए दुईट अंश को जगन्नाथ धारण कले ये धारण कर उद्देश्य हूँ जे लिंग सी हूँ नाग अर्थात लिंग देह नागभूषित करागला लिंग देह नाग चक्षु को जोड़गला एवं कहगला जगन्नाथ महाप्रभु चक्षु अपलक नेत्र को पिला माने टिके देखिया पई चाहउछंती बस एबे पूरा देखा गला थैंक यू पिला माने चाहउछंती मते रिक्वेस्ट करउछंती टिके देखे दियंतु बोली एबे देखा गला संपूर्ण बारे धन्यवाद हमर आसुची एटी मोर कहिवार उद्देश्य होला जे ए ओडिया जाति केते उत्कृष्ट
ଏବଂ କେତେ ସମୃଦ୍ଧ, କଳାରେ ଯେମିତି ସମୃଦ୍ଧ, ଚିନ୍ତା ଚେତନାରେ ସେଇଭଳି ସମୃଦ୍ଧ, ମାନବିକ ଭାବଧାରାରେ ସେଇଭଳି ସମୃଦ୍ଧ, ଆତିଥ୍ୟତାରେ ସେଇଭଳି ସମୃଦ୍ଧ, ଏବଂ ସେ ତାର ଦେବତାକୁ କେମିତି ଗଢିଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ଏବଂ ଏ ସେ ଯୋଉ ଦେବତା ଗଢିଲା, ଏବଂ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଜାଗାରେ ଗୋଟେ ଖମ୍ବ ମାନେ ଗୋଟେ ବକ୍ସ ଅଛି ଯୋଉଠି ବ୍ରହ୍ମ ସ୍ଥାପନ କରାଯାଏ, ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଦୈତାପତି ମାନେ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କର ଜ୍ଞାତି ବନ୍ଧୁ କୁଟୁମ୍ବ ଭାବରେ ନବକଳେବର ଯେତେବେଳେ ଦୋ ଆଷାଢ଼ ପଡ଼ିଲେ ନବକଳେବରରେ, ସେଇ ନବକଳେବର ସମୟରେ ବ୍ରହ୍ମ ସଂସ୍ଥାପନ ଏଇ ଜାଗାରେ କରାଗଲା। ତେଣୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟିଏ ଲିଙ୍ଗ ଉପରେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଲିଙ୍ଗକୁ ଓଲଟେଇ ରଖିଦେଇ ଯୋଉ ପୂର୍ଣ୍ଣାଙ୍ଗ ଜଗନ୍ନାଥ ବିଗ୍ରହଟି ସେମାନେ ପରିକଳ୍ପନା କଲେ, ଏଇ ରୂପକୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟୀୟ 717ରେ ବଜ୍ରଦାନର ପ୍ରବକ୍ତା ଇନ୍ଦ୍ରବୁତି ତାଙ୍କର ଜ୍ଞାନସିଦ୍ଧି ଗ୍ରନ୍ଥର ମଙ୍ଗଳାଚରଣରେ କହିଲେ, ଏଇ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ସ୍ତୁତି କଲେ ଯେ ପ୍ରଣିପତ୍ତି ଜଗନ୍ନାଥ ସର୍ବଦୀନ ବରାର୍ଚିତମ ସର୍ବବୁଦ୍ଧ ମୟଂ ସିଦ୍ଧି ବ୍ୟାପିନୋ ଗଗନୋପମ। ଦେଖନ୍ତୁ ବୁଦ୍ଧ ରୂପୀ ଜଗନ୍ନାଥ ଯୋଉ 7ମ ଶତାବ୍ଦୀରେ ବଜ୍ରଦାନ ପ୍ରବକ୍ତା ଇନ୍ଦ୍ରଭୂତି ତାଙ୍କର ଜ୍ଞାନସିଦ୍ଧି ଗ୍ରନ୍ଥର ମଙ୍ଗଳାଚରଣରେ ଯୋଉ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ସେ ସ୍ତୁତି କଲେ, ସେ ଜଗନ୍ନାଥ ହଉଛନ୍ତି ଏଇ ଜଗନ୍ନାଥ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆମେ ଆହୁରି ତାକୁ ସାକାର ରୂପ ଦେଲୁ, ସେ ସାକାର ରୂପଟି ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଇଏ ହଉଛି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ସାକାର ରୂପ, ଦେଖା ହେଲା। ଆଉ ଟିକେ ଉପରକୁ, ଆଉ ଟିକେ ଉପରକୁ। ହଁ, ଇଏ ହଉଛି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ସାକାର ରୂପ। ସାକାର ରୂପ ହଉଛି ନିରାକାର ଭିତରେ ସାକାର, ପ୍ରତୀକ ଭିତରେ ପ୍ରତିମା, ଏବଂ ଅନ୍ତର୍ମୁଖୀ ଚେତନା ଭିତରେ, ବାହ୍ୟ ଆବରଣ ଭିତରେ, ବାହ୍ୟ ଚାକଚକ୍ୟ ଭିତରେ ଆମେ ବାହାର ଯୋଉ ଆଚରଣ, ଆମର ଯୋଉ ଉଚ୍ଚାରଣ, ସେଗୁଡ଼ିକ କିଭଳି ଭାବରେ ପରିଲକ୍ଷିତ ହେଲା। ଅର୍ଥାତ୍ ପ୍ରତୀକ ଧର୍ମୀ ନିରାକାର ହେଲେ ଅନ୍ତର୍ମୁଖୀ ଚେତନାର ବିକାଶ ହୁଏ। ଏବେ ମଧ୍ୟ ଲିଙ୍ଗରାଜ ବା ଦେବଦେବ ମହାଦେବ ଯୋଉଠି ଯୋଉଠି ମହାଦେବଙ୍କର ପୂଜା ଉପାସନା ହେଉଛି ତାହା ଅତି ନିଘଞ୍ଚ, ଯୋଉ ଜାଗାକୁ ସାଧାରଣ ଲୋକେ ଯାଇପାରିବେ ନାହିଁ, ପାହାଡ଼ ଜଙ୍ଗଲ ଝରଣା ଏବଂ ଗୋଟେ ଅଗମ୍ୟ ସ୍ଥାନ। ଏ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ସ୍ଥାନ ହେଉଛି ଅଗମ୍ୟ ସ୍ଥାନ। ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ସବରପଲ୍ଲୀରେ ମହାପ୍ରଭୁ ପୂଜା ପାଉଥିବେ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି, ଯୋଉ ମାଳବ ରାଜା ଇନ୍ଦ୍ରଦୁମ୍ନ ଖୋଜି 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 ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଲେ ବିଦ୍ୟାପତିର ମାନେ ସନ୍ଧାନ ପାଇଲା ପରେ ଯୋଉ ବିଦ୍ୟାପତି ଯାଇଥିଲେ ବୋଲି ପୁରାଣରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାଯାଉଛି, ଚାରିଦିଗକୁ ଚାରୋଟି ଦୂତ ଗଲେ ଏବଂ ଉତ୍ତର ଦିଗକୁ, ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ, ପଶ୍ଚିମ ଦିଗକୁ, ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗକୁ, ଏବଂ ଯାଇକିରି ସବରପଲ୍ଲୀରେ ପହଞ୍ଚିଲେ। ସବରପଲ୍ଲୀରେ ପହଞ୍ଚିବା ପୂର୍ବରୁ ସେ ଯୋଉ ସବରାଜ ବିଶ୍ୱାବସୁର କନ୍ୟା ଲଳିତାକୁ ନେଇକିରି ଗଲେ, ବିଦ୍ୟାପତିଙ୍କୁ ନେଇକିରି ଗଲେ ବା ବିଦ୍ୟାପତିଙ୍କୁ ଧରିକିରି ସେ ଗଲେ, ଯୋଉ ବାଟରେ ଗଲାବେଳେ ଯୋଉ ଜଧାନ ବା ସୋରିଷ ବୁଣି ବୁଣିକି ଯାଇଥିଲେ, ଏଗୁଡ଼ିକ ସବୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଯୋଡ଼ା ଯାଇଛି। ଏଗୁଡ଼ିକ ସବୁ କାହାଣୀ କରିକିରି, ଉପାଖ୍ୟାନ କରିକିରି, ଆଖ୍ୟାନ କରିକିରି ୟା ପଛରେ ଯୋଡ଼ି ଯାଇଛି ଲୋକଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ବିଶୁଦ୍ଧ କାଠଖମ୍ବର ଦେବତା, ପଥର ପଥର ତ ନୁହେଁ କାଠ, ନିମ୍ବ କାଠର ଦେବତା ହଉଛନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ, ଯାହାଙ୍କୁ ଆଦିମ ଅଧିବାସୀ ସବରମାନେ କାଳ କାଳ ବଦଳି ପ୍ରାଗ ଐତିହାସିକ ଯୁଗରୁ ପୂଜା ଉପାସନା କରି ଆସୁଥିଲେ। ଖ୍ରୀଷ୍ଟୀୟ 717ରେ ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଥମ ନାଁ ଦେଲେ ପ୍ରଣିପତ୍ୟ ଜଗନ୍ନାଥ ସର୍ବଦୀନ ବରାର୍ଚିତ ସର୍ବବୁଦ୍ଧ ମୟଂ ସିଦ୍ଧି ଯାଏ ବ୍ୟାପିନ ଗଗନୋପମ। ତେଣୁ ଜଗନ୍ନାଥ ନାମଟି ପ୍ରଥମ କରି ରାଜା ଇନ୍ଦ୍ରଭୂତି ନାଁ ଦେଲେ। ତା ପୂର୍ବରୁ ଯଦିଓ ଆମେ କହିବା ଯେ ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ନାରାୟଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଜଗନ୍ନାଥ କୁହାଯାଉଥିଲା, ସତ୍ୟ ଯୁଗରେ ନାରାୟଣଙ୍କୁ ଜଗନ୍ନାଥ କୁହାଯାଉଥିଲା, ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ମର୍ଯ୍ୟାଦା ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ଶ୍ରୀରାମଚନ୍ଦ୍ର ମଧ୍ୟ ଜଗନ୍ନାଥ କୁହାଯାଉଥିଲା, ମର୍ଯ୍ୟାଦା ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ଶ୍ରୀରାମଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କୁ, ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଦ୍ୱାପର ଯୁଗରେ ଲୀଳାମୟ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଜଗନ୍ନାଥ କୁହାଯାଉଥିଲା। ଏଇସବୁ ଆଡ଼ଜେକ୍ଟିଭ ବିଶେଷଣ। କିନ୍ତୁ ଜଗନ୍ନାଥ ନାମ କାୟମନ ବାକ୍ୟରେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ନାମ, ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଯୋଉ ଜଗତନାଥ, ଜଗତପତି, ଜଗତ ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡର ଠାକୁର, ଯୋଉ ଜଗନ୍ନାଥ ନାମଟି ପ୍ରଥମ କରି ଯେ କି ଇନ୍ଦ୍ରଭୂତି, ଯେ କି ବଜ୍ରଦାନ ପ୍ରବକ୍ତା ଇନ୍ଦ୍ରଭୂତି ତାଙ୍କର ଜ୍ଞାନସିଦ୍ଧି ଗ୍ରନ୍ଥର ମଙ୍ଗଳାଚରଣ ଯୋଉ ଲେଖିଲେ, ତାହିଁ ହେଉଛି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଆଦିପୀଠ। କାଳିକା ପୁରାଣ ଯୋଉ 9ମ ଶତାବ୍ଦୀରୁ 10ମ ଶତାବ୍ଦୀ ଭିତରେ ଯୋଉ କାଳିକା ପୁରାଣ ଲେଖା ହେଇଛି, ସେଇ କାଳିକା ପୁରାଣ ଯୋଉ ଉଡ୍ରାଟଂ ପ୍ରଥମ ପୀଠଂ ଦ୍ୱିତୀୟଂ ଜାଳ ଶୈଳକଂ ତୃତୀୟଂ ପୂର୍ଣ୍ଣ ପୀଠଂ ତୁ ଚତୁର୍ଥଂ କାମରୂପଂ। ତେଣୁ ଯୋଉ ଓଡ୍ରପୀଠ ପଶ୍ଚିମରେ, ଅର୍ଥାତ୍ ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରେ ଦକ୍ଷିଣ ସମୁଦ୍ର ତୀରରେ ଯୋଉ ବର୍ଣ୍ଣନା କରାହେଇଛି ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣ ଉତ୍କଳଖଣ୍ଡରେ, ଯୋଉଟାକୁ ଆମେ ପୁରୀକି ବୋଲି କହୁଛେ, କିନ୍ତୁ ପଶ୍ଚିମ ଦିଗରେ ଓଡ୍ରେଶ ଜଗନ୍ନାଥ ପୂଜା ପାଉଥିଲେ ବୋଲି କାଳିକା ପୁରାଣରେ ବର୍ଣ୍ଣନା ହେଇଛି। ସେ ଯୋଉ ଓଡ୍ରେଶ ଓଡ୍ରନାଥ ଜଗନ୍ନାଥ, ସେ ଜଗନ୍ନାଥ ପୂଜା ପାଉଥିଲେ କୋଉଠି ନା ଏଇ ମହାନଦୀ କୂଳ ବୌଦ୍ଧ ଏବଂ ସୋନପୁର ଏଇ ଅଞ୍ଚଳରେ ପୂଜା ପାଉଥିଲେ। ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି ଯୋଉ ବୌଦ୍ଧର ଯୋଉ ନାୟକ ରହିଛି
बाईस पाठ रही कनकई बिनकई ठाकुरानी अच्छा जो कनकई बिनकई ठाकुरानी से होती शक्ति शाक्त धर्म देवी परवर्त समय गोटे शाक्त धर्म नामित कर बौद्ध देवी पीठ एवं यही जो आप देखली ये जो जगार देखुं ये हूँ ब्रह्म स्थापन चिन्ह परवर्त समय मनीष ये उड़िया मान के रूप देले एवं वर्तमान जो पूजा पाँच से चित्री मुझे देखी सी हूँ ये प्रकार रूप देखिपार देखिपार क्षीरज बाबू प्राचीन जगन्नाथ मूर्ति सब रही जगन्नाथ मूल रूप दशम एकादश शताब्दी जो चौरंगदेव समय जो बर्तमान मंदिर निर्माण शताब्दी तृतीय अनंग भीमदेव समय जो मंदिर निर्माण कार्य संपूर्ण होगा से ही समय जनकपुरी से जो आड़प मंडप गुंडीचा मंदिर रू जेतेबेले महाप्रभु को आणिकिरी एटी स्थापन कले सेतेबेले वर्तमान रो मूर्ति बळी एते बड़ नथिला वर्तमान जो विशाल काय मूर्ति वर्तमान मंदिर भितर चतुर्धा विग्रह पूजा पाउचंती से चतुर्धा विग्रह त आपण माने जानती जे जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा एवं सुदर्शन ये चतुर्धा विग्रह सहित आउ तीन मूर्ति पूजा पाउचंती बहुत लोक बहुत पिला माने जानती नाही बोधे चारि ठाकुर पूजा पाउचंती कारण ए चारि ठाकुर वर्षरे थरे स्नान यात्रा रे एवं रथयात्रा रे बाहर को आछंदी बोले आउ केही नहांती किंतु मन रखिबा को हबो आउ तीन मूर्ति पूजा पाउछंती से तीन मूर्ति किए से तीन मूर्ति हेले नीलमाधव जो नीलमाधव आपण कंटिलोर नीलमाधव बौद्ध गंधराडी नीलमाधव जो नीलमाधव को विश्वास सब पूजा करूतला से नीलमाधव सेठी पूजा पाउथिले अर्थात सोमवंशी जजाति पूर्वरु ख्रीष्टीय नवम शताब्दी पूर्वरु पुरी रे माधव पूजा पाउथिले पुरी रे माधव उपासना थिला माधव उपासना आउ कोठी थिला ना प्राची अबवाहिका रे माधव पूजा पाउथिले महानदी अबवाहिका रे माधव पूजा पाउथिले बैतरणी अबवाहिका रे माधव पूजा पाउथिले ब्राह्मणी अबवाहिका रे माधव पूजा पाउथिले माधव उपासना होची प्राचीनतम उपासना जेतेबेले विद्यापति ललिता साहाज्य जाइकिरि सेइ शंख चक्र गदा पद्मधारी नीलमाधवंक दर्शन कला परे नीलमाधव को दर्शन करी आसला परे अति कमनीय विग्रह को दर्शन करी आसला परे जेतेबेले से राजा इंद्रदुम्न को संवाद देइचंती राजा इंद्रदुम्न जेतेबेले सन्न सामंत धरी तंग उद्धार करिया पे पई आइचंती सेतेबेले आउ शंख चक्र गदा पद्मधारी नीलमाधव ना ताले से नीलमाधव गले कोठी की से नीलमाधव अंतर्धान हो गले से जो नीलमाधव अंतर्धान हो गले से तीन जगार पूजा पाउचंती बर्तमान देखा पाउच गोटे आपने जानती जो दो आषाढ़ पड़े जगन्नाथ महाप्रभु नव कलेवर हुए एवं पंदर दिन स्नान यात्रा आसूच जून पांच तारीख स्नान यात्रा जून पांच तारीख रु तेईस पर्यंत महाप्रभु रहिबे भीतर पोखरिया अणसर घरे रहिबे एवं सेठी शहे आठ गड़ा गरा जल स्नान कर शरीर असुस्थ हेब पाचन पा दस मूल पिष्ट खाई सेवन करेंगे आयुर्वेद औषध सेवन करेंगे एवं बण जंगल जो जिनस गुड मिले सबरपल्ली जो जिनस गुड मिले से आयुर्वेद जो आयु हूँ जीवन वेद हूँ ज्ञान जीवन रक्षाकारी ज्ञान वर्तमान जो कोरोना है कोरोना रे वर्तमान आम एत विज्ञान जुगर अग्रगति कलु एपर्तंत आम मेडिसीन बाहर करना किंतु महाप्रभु जो शिष्य जे कि पंचसखा जुगर कवि अच्युतानंद महापुरुष जो शिवकल्प निर्घंटे से निर्णय कर दे को महामारी पे को रोग रही तेनाली आप अनुभव करतु जो आम जो धन्वंतरी जे देवता सत्य जुगरे देवता जे थे वैद्य त्रेता जुगरे थे जी वैद्य राज वैद्य सुचन एवं चरक सुश्रुत जो मैंने आयुर्वेद शास्त्र को जो मैंने परीक्षा निरीक्षा कर मनीषर जीवन रक्षा करी जेतेबेले लक्ष्मण जेतेबेले शक्तिभेद शरीर भितर शक्तिभेद हला इंद्र तांगन हाउची रावण पुअ इंद्रजित इंद्रजित जेतेबेले बाण मारिला सेतेबेले लक्ष्मण अचेत ही पड़ले सेतेबेले राजा सुसेन वैद्य राज वैद्य सुसेन जो कहले जे हिमालयरु जदि विशल्यकरणी आणिबे राति पाइबा पूर्वरु जदि आणि पहुंचेबे ताले लक्ष्मण जीवित बचि पारिबे ये हूँ मृत संजीवनी विशल्य प्रणय मृत संजीवनी
ମୃତ ଲୋକକୁ ମଧ୍ୟ ବଞ୍ଚେଇ ଦେଇପାରିବ। ତେଣୁ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ପାଖରେ କେବଳ ଆୟୁର୍ବେଦ ଦ୍ରବ୍ୟ, ଆୟୁର୍ବେଦ ଔଷଧ, ଚେରମୂଳି ଔଷଧ, ବଣ ଜଙ୍ଗଲରେ ମିଳୁଥିବା ପଦାର୍ଥକୁ ସେଠି ତାଙ୍କୁ ଲାଗି କରାଯାଏ, ତାଙ୍କୁ ଅର୍ପଣ କରାଯାଏ। ଅଥଚ ଆମେ ଏକବିଂଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ବିଜ୍ଞାନ ଯୁଗରେ ଆମେ ଆୟୁର୍ବେଦିକ ଔଷଧକୁ ଗାଁ ଭାବେ ବ୍ୟବହାର କଲୁ, କିନ୍ତୁ ଏବେ ମଧ୍ୟ ଓଡ଼ିଶାର ପୁରପଲ୍ଲୀରେ ଭାରତର ଗାଁ ଗହଳ ମାନଙ୍କରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେ ମଧ୍ୟ ସେଇ ଚେରମୂଳିରେ ଏବଂ ପତ୍ରରେ ଔଷଧ ସବୁ ତିଆରି କରାଯାଇକି ଦିଆଯାଉଛି। ତେଣୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଯେତେ ବିଧିବିଧାନ ରହିଛି, ଅଧିକାଂଶ ବିଧିବିଧାନ ଭିତରେ ତାଙ୍କର ଖାଦ୍ୟ ପଦାର୍ଥ ଭୋଗ ଲାଗି ଭିତରେ ମଧ୍ୟ ଏଇ ଆୟୁର୍ବେଦିକ ଔଷଧ, ଚେରମୂଳି ଔଷଧ ଏବଂ ଆୟୁର୍ବେଦରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଦ୍ରବ୍ୟ ସବୁ ଲାଗି ହେଉଛି ମହାପ୍ରଭୁ। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନର ଯୋଉ ଚିତ୍ର ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଏଇ ଚିତ୍ର ହଉଛି ତାଙ୍କର ଇତିହାସର ମୂଳ ରୂପ, ଏବଂ ଯୋଉ ସବରପଲ୍ଲୀରେ ସବରରାଜ ପୂଜା କରୁଥିଲେ ଏବଂ ମହାପ୍ରଭୁ ସଙ୍ଗଚକ୍ର ଗଦା ପଦ୍ମ ଧାରି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଦର୍ଶନ କରିକି ଯେତେବେଳେ ସମ୍ବାଦ ଦେଲେ, ରାଜା ଇନ୍ଦ୍ରଦୁମ୍ନ ଯାଇକି ପହଞ୍ଚିଲେ ସେଇ ଜାଗାରେ ସବରପଲ୍ଲୀରେ, ଗଲାବେଳକୁ ଖାଲି ପୂଜା ସାମଗ୍ରୀ ପଡିଛି, ସେଠି ଶଙ୍ଖଚକ୍ର ଗଦା ପଦ୍ମଧାରୀ ନୀଳ ମାଧବ ନାହିଁ। ଏଠି କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଉଛି ସେଇଠି ଇତିହାସର ତତ୍ଵ ରହିଯାଉଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ନୀଳମାଧବଙ୍କର ଅପସାରଣ, ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ପ୍ରତିଷ୍ଠା। ତେଣୁ ନୀଳମାଧବଙ୍କୁ ଅପସାରଣ କରାଯାଇକିରି କୋଉଠି ରଖାଗଲା ନା, ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି ଯୋଉ ଅଲାରନାଥ ରହିଛନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମଗିରିରେ, ପୁରୀ ଠାରୁ 20 କିଲୋମିଟର ଦୂର ଯୋଉ ଅଲାରନାଥ, ଅଲାରନାଥ ସେଇ ସମୟରେ ସେ ଯୋଉ ଅଣସର ଘରେ 15 ଦିନ ରହନ୍ତି, ସେଇ ସମୟରେ ଭକ୍ତମାନେ, ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁ ଭକ୍ତମାନେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଦର୍ଶନ ପାଇ ପଟିକିଅଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରନ୍ତି ଏବଂ ସେଠି ଅର୍ଥାତ୍ ଅଲାରନାଥଙ୍କ ପାଖରେ ଦର୍ଶନ କରନ୍ତି। ଅଲାରନାଥ ଯିଏ ଜଗନ୍ନାଥ ସିଏ, ପଟିଦିଅ ଯିଏ ଅଲାରନାଥ ସିଏ, ଅଲାରନାଥ ହଉଛନ୍ତି ମାଧବ ବିଗ୍ରହ। ତାଙ୍କୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଡାକିନାଥରୁ ଅଲାରନାଥ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ ସହିତ ତାକୁ ଯୋଡ଼ି ଦିଆଯାଇ ଅଲାରନାଥରେ ନାମିତ କରାଗଲା ଏବଂ ସେଇ ମାଧବ ବିଗ୍ରହଙ୍କୁ ଅଲାରନାଥ କୁହାଗଲା। ଯୋଉ ଅଞ୍ଚଳରୁ ଯଯାତି କେଶରୀ ଉଦ୍ଧାର କରି ଆଣି ପୁରୀରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିଥିଲେ ସେଇ ଯୋଉ ଜାଗା, ସେଇଟା ହଉଛି ବୌଦ୍ଧ, ବୌଦ୍ଧର ଗନ୍ଧରାଣୀ ପାଖରେ ଯୋଉ ନାୟକପଡ଼ା ଗୁମ୍ଫା ରହିଛି ତାହା ଥିଲା ତାଙ୍କର ଆଦିପୀଠ, ଏବଂ ସେଇ ନାୟକପଡ଼ା ଗୁମ୍ଫା ପାଖରେ ଯୋଉ ବୌଦ୍ଧ ଗନ୍ଧରାଣୀର ନୀଳମାଧବ ଅଛନ୍ତି, ତାର ଆଉ ଟିକେ ତଳକୁ କଣ୍ଟିଲର ଯୋଉ ନୀଳମାଧବ ଅଛନ୍ତି ସେଠି ଆଣିକିରି ସେଇ ନୀଳମାଧବଙ୍କୁ ଆଣିକି ଏଠି ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କଲେ। କାରଣ ସେଠି ଯେତେବେଳେ ଜଗନ୍ନାଥ ପୂଜା ପାଇବେ, ପୁରୀରେ ଯେତେବେଳେ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁ ପୂଜା ପାଇବେ, ତେଣୁ ପୁରୀରେ ପୂଜା ପାଉଥିବା ମାଧବ ବିଗ୍ରହଙ୍କୁ ଆଣିକିରି ଏଇ ଜାଗାରେ ପୂଜା କରାଗଲା। ଏବଂ ସେଇ ସମୟରେ କୁହାଗଲା ଯେ ଯିଏ ମାଧବ ବା ଯିଏ ନୀଳ ମାଧବ ସିଏ ହଉଛନ୍ତି ଜଗନ୍ନାଥ। ସେଇଥିପାଇଁ ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ ଆମର ଯେକୌଣସି ଶୁଭ କାର୍ଯ୍ୟରେ, ବିବାହ ବ୍ରତ ଆଦି ଶୁଭ କାର୍ଯ୍ୟରେ ମାଧବଙ୍କୁ ଆଗ ସ୍ତୁତି କରାଯାଏ। ମାଧବ ମାଧବ ବିଷ୍ଣୁ, ମାଧବ ମାଧବ ହରି ସ୍ମରନ୍ତି, ସାଧବ ନିତ୍ୟ ସର୍ବ କାର୍ଯ୍ୟେଷୁ ମାଧବ। ତେଣୁ ସବୁ କାର୍ଯ୍ୟରେ ମାଧବଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରାଯାଏ, ଅର୍ଥାତ୍ ଯିଏ ମାଧବ ସିଏ ହଉଛନ୍ତି ଜଗନ୍ନାଥ। ବ୍ରାହ୍ମଣ୍ୟ ଧର୍ମରେ ମାଧବ ଯୋଉ ଉପକୂଳବର୍ତ୍ତୀ ଅଞ୍ଚଳରେ ପୂଜା ପାଉଥିଲେ ସେଇ ମାଧବଙ୍କର ଅପସାରଣ ହେଲା। ପୁରୀରେ ଦ୍ୱାଦଶ ମାଧବ ଥିଲେ, ବରାହ ମାଧବ, ମୁଦ୍ଗଳ ମାଧବ, ଶ୍ୱେତ ମାଧବ, ବରାହ ମାଧବ, ଦୁର୍ଗା ମାଧବ ଏବଂ ନୀଳ ମାଧବ। ଏଇ ଯୋଉ ମାଧବ ମୂର୍ତ୍ତି ବା ବିଗ୍ରହ ସବୁ ପୂଜା ପାଉଥିଲେ ପୁରୀ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ଏବଂ ତାର ପଞ୍ଚୁକୋଶ ଅଞ୍ଚଳରେ ପ୍ରାଚୀ ଭ୍ୟାଲିରେ ବା ପ୍ରାଚୀ ଉପତ୍ୟକାରେ ମାଧବ ଅଛନ୍ତି। ଜୟଦେବ ଯୋଉ ଦ୍ୱାଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦ ଲେଖିଲେ ସିଏ ମଧ୍ୟ ସେଇ ଦୁର୍ଗା ମାଧବଙ୍କୁ ପୂଜା ଉପାସନା କରୁଥିଲେ। ଏବଂ ସପ୍ତମ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଯୋଉ ଆମେ ଇନ୍ଦ୍ରଭୂତିଙ୍କର ଜ୍ଞାନ ସିଦ୍ଧି ଗ୍ରନ୍ଥଟା କହୁଛେ, ଦଶମ ଏକାଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ମନ୍ଦିର ନିର୍ମାଣ ହେଲା, ସେଇ ସମୟରେ ବା ତାର 100 ବର୍ଷ ପରେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଦ୍ୱାଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଜୟଦେବ ଯେତେବେଳେ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦ ଲେଖିଲେ ସେତେବେଳେ ବିଭିନ୍ନ ଅବତାର ବିଭିନ୍ନ ରୂପକୁ ଆଣିକିରି ଥୋଇଲେ ଜଗନ୍ନାଥ ସାଙ୍ଗରେ ଯୋଡ଼ିଲେ। ସେ 10 ଅବତାର କଣ ନା, ମତ୍ସ୍ୟ, କୁର୍ମ, ବରାହ, ନୃସିଂହ, ବାମନ, ପରଶୁରାମ, ରାମ, ବଳରାମ, ବୁଦ୍ଧ ଏବଂ କଳ୍କି। ଯୋଉ 9ମ ଅବତାର ଭାବରେ ବୁଦ୍ଧ ଥିଲେ, ତାଙ୍କ ଜାଗାରେ ଜଗନ୍ନାଥ ପୂଜା ପାଇଲେ, ଯିଏ ବୁଦ୍ଧ ସେ ଜଗନ୍ନାଥ, ଯିଏ ଜଗନ୍ନାଥ ସିଏ ବୁଦ୍ଧ, ତାଙ୍କୁ ଏକ ଅଭିନ୍ନ କରିଦିଆଗଲା। ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ କୁହାଗଲା ଇଏ ବୁଦ୍ଧ ସେ ବୁଦ୍ଧ ନୁହନ୍ତି, ଇଏ ବୁଦ୍ଧ ହଉଛନ୍ତି ଜ୍ଞାନୀ ବୁଦ୍ଧ, ଜ୍ଞାନୀ ବୁଦ୍ଧ ଅଲଗା। ତେଣୁ ଏଥିରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ସ୍ୱାର୍ଥ ସବୁ ଯୋଡ଼ି ଯାଇଛି, କିନ୍ତୁ ସତ୍ୟ ହଉଛି ଏ। ତେଣୁ ଦ୍ୱାଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଯେତେବେଳେ ଜୟଦେବ ଗୀତଗୋବିନ୍ଦ ଲେଖିଲେ, ଯୋଉ 10 ଅବତାର କଥା ଦେଖିଲେ, 10 ଅବତାରର ବର୍ଣ୍ଣନା କଲେ, ସେଥିରେ 9ମ ଅବତାର ଭାବରେ ବୁଦ୍ଧଙ୍କୁ ଲେଖିଲେ, ନିନ୍ଦସି ଯଜ୍ଞ ବିଧେୟର ଶ୍ରୁତି ଜାତମ ସଦୟ ହୃଦୟ ଦର୍ଶିତ ପଶୁ ଘାତମ କେଶବ ଧୃତ ବୁଦ୍ଧ ଶରୀର ଜୟ ଜଗଦୀଶ। ତେଣୁ ସିଏ ନିଜେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଦ୍ୱାଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ଜଗଦୀଶ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ବୁଦ୍ଧାବତାର ବୁଦ୍ଧ ସ୍ୱରୂପ କହିଛନ୍ତି। କାହିଁକି ବୁଦ୍ଧ ସ୍ୱରୂପ କଲେ ନା, ବୁଦ୍ଧଙ୍କ ପାଖରେ ଜାତିଭେଦ ନାହିଁ, ବୁଦ୍ଧଙ୍କ ପାଖରେ ହିଂସା ନାହିଁ, ସିଏ ହଉଛନ୍ତି ମାନବବାଦର ପ୍ରତୀକ। ଯିଏ
ସମଗ୍ର କାମ କ୍ରୋଧ ଲୋଭ ମୋହ ମାୟା ଆସକ୍ତିକୁ ଦେଇ ଯିଏ ପ୍ରବୃତ୍ତି ମାର୍ଗ ଦେଇ ନିବୃତ୍ତି ମାର୍ଗକୁ ଯିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କଲେ, ଯିଏ ଏଇ ପ୍ରକାରର ମାନସିକ ଯୋଉ ଆସକ୍ତି ଭିତରେ ଲୋଭ ମୋହ ଭିତରେ ରହିବା ପାଇଁ ଯିଏ ଚାହିଁଲେ ନାହିଁ, ସେ ଭଗବାନଙ୍କର ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ଯାଇ ତଟ ନିରଞ୍ଜନ ବୃକ୍ଷ ମୂଳେ ବସିକିରି ଯୋଉ ସାଧନା କଲେ, ତପସ୍ୟା କଲେ ଏବଂ ସିଦ୍ଧିଲାଭ କଲେ ଏବଂ ସେ ଯୋଉ ମହାପରିନିର୍ବାଣ ଲାଭ କଲେ, ସେଥିରେ ସେ ଯୋଉ ଜ୍ଞାନ ବାଣ୍ଟିଲେ, ସେ ହଉଛି କଣ ନା ସଂସାର ହଉଛି ଦୁଃଖପୂର୍ଣ୍ଣ, କାମନା ହିଁ ଦୁଃଖର କାରଣ, କାମନାର ବିନାଶରେ ଦୁଃଖର ବିନାଶ, ଦୁଃଖର ବିନାଶରେ ନିର୍ବାଣ ପ୍ରାପ୍ତି। ସିଏ ଯୋଉ କଥାଟି କହିଥିଲେ ଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିରେ ସେଇ ଜିନିଷ ରହିଛି। ତେଣୁ ମଣିଷ କାମନା ବାସନା ପରିତ୍ୟାଗ କରି, ଲୋଭ ମୋହ ପରିତ୍ୟାଗ କରି ଅନ୍ତର୍ମୁଖୀ ଚେତନାର ଯେତେବେଳେ ବିକାଶ କରିବ, ନିଜ ଭିତର ଆତ୍ମାକୁ ଯେତେବେଳେ ବିକଶିତ କରିବ, ଆତ୍ମଜ୍ଞାନ ଯେତେବେଳେ ବିକଶିତ କରିବ, ବିବେକାନୁମୋଦିତ କର୍ମ କରିବ, ଭଲ ମଣିଷ ପାଇଁ ଚିନ୍ତା କରିବ, ସେତେବେଳେ ଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତି, ଜଗନ୍ନାଥ ଉପାସନା, ଜଗନ୍ନାଥ ଚେତନା ତା ଭିତରେ ଆବିର୍ଭୂତ ହେଇପାରିବ। ଜଗନ୍ନାଥ ଗୋଟେ ଶବ୍ଦ, ଜଗନ୍ନାଥ ଗୋଟେ ବିଶେଷଣ, ଜଗନ୍ନାଥ ଗୋଟେ ଉପାଧି, ଜଗନ୍ନାଥ ଗୋଟେ ଭାବ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ମଣିଷ ମଧ୍ୟ ଜଗନ୍ନାଥ ହେଇପାରିବେ, ଜଗତନାଥ ହେଇପାରିବେ। ଜଗତନାଥ କେବଳ ଜଣେ ନୁହେଁ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ମଣିଷ ମଧ୍ୟ ଜଣେ ଜଣେ ଜଗନ୍ନାଥ। ସେଇଥିପାଇଁ ଭାଗବତ କହିଲା ଯେ ମନୁଷ୍ୟ ଦେହେ ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ଦେଖି ସନ୍ତୋଷ ଭଗବାନ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ମଣିଷ ଜଣେ ଜଣେ ଦେବତା। ଆଜି କଳିଯୁଗରେ କଳିହତ ମାନବ ରକ୍ତ ମାଂସ ଦେହଧାରୀ ମଣିଷ ନିଜକୁ ଭୁଲି ଯାଉଛି, ଆତ୍ମ ସମୀକ୍ଷା କରୁନାହିଁ, ମୁଁ କେତେ ଠିକ କେତେ ଭୁଲ ବିଚାର କରିପାରୁନାହିଁ। ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ଖାଲି କହୁଛି, ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ଜଗନ୍ନାଥ ହଉଛି, ପ୍ରତ୍ୟେକ କଥାରେ ଜଗନ୍ନାଥ କହୁଛି, କିନ୍ତୁ କର୍ମ କଲାବେଳକୁ ସବୁ ଭୁଲ କାମ କରୁଛି। ତେଣୁ ଜଗନ୍ନାଥ ହଉଛନ୍ତି ଭାବର ଦେବତା, ବିଶ୍ୱାସର ଦେବତା ଏବଂ କର୍ମର ଦେବତା। ଯୋଉ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ପରବର୍ତ୍ତୀ ରୂପ ଜଗନ୍ନାଥ କହୁଛନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ଦ୍ୱାପର ଯୁଗର ଏବଂ ବୁଦ୍ଧ ହଉଛନ୍ତି ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସନ୍ଧି କ୍ଷଣରେ ବୁଦ୍ଧ ଦେବ ଆସୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ କଳିର ଦ୍ୱାପରର ଶେଷ, କଳିର ଆରମ୍ଭ, ଏଇ ସମୟରେ ଆସିଛନ୍ତି ବୁଦ୍ଧ ଏବଂ ଏଇ ସମୟରେ ଦେଖା ଦେଇଛନ୍ତି କଣ ନା ମାନବିକ ମୂଲ୍ୟବୋଧ ସମ୍ପନ୍ନ ଯୋଉ ବୁଦ୍ଧ ଦେବ ଆସିଲେ। ତେଣୁ କୃଷ୍ଣ ବୁଦ୍ଧ ଏ ଦୁଇ ଦେବତାଙ୍କର ସମ୍ମିଶ୍ରଣରେ କଳ୍କି ରୂପ ଧରିକିରି ଜଗନ୍ନାଥ ଆସିଲେ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଠି ମୁଁ ସୂଚାଇ ଦେବାକୁ ଚାହେଁ, 2015 ମସିହାରେ ଯୋଉ ନବକଳେବର ହେଇଛନ୍ତି, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ ଯଦି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ବିଗ୍ରହକୁ ଅବଲୋକନ କରିବେ, ଯଦି ଆପଣ ଯାଆନ୍ତୁ ବା ପରିବାର ସହିତ ଯାଆନ୍ତୁ, ଯଦି ଭଲ ଭାବରେ ନିରୀକ୍ଷଣ କରିବେ ଗରୁଡ଼ ସ୍ତମ୍ଭ ପାଖରେ ଛିଡ଼ା ହେଇକିରି ବା ଗରୁଡ଼ ସ୍ତମ୍ଭ ପଛପଟରେ ଭୋଗମଣ୍ଡପ ଦ୍ୱାର ସମ୍ମୁଖରେ ଛିଡ଼ା ହେଇକିରି ଯୋଉଠି ଚୈତନ୍ୟ ମହାପ୍ରଭୁ ଠିଆ ହେଇକିରି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିଥିଲେ, ତାଙ୍କ ଭିତରେ ଭାବ ଆସିଥିଲା ଏବଂ ସେଇ କାନ୍ଥରେ ତିନୋଟି ଟିପ ଚିହ୍ନ ରହିଛି, ସେଇଠି ଠିଆ ହେଇକିରି ଯଦି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ଦେଖିବେ, ବାଁ ପଟକୁ ଦେଖିଲେ, ବାଁ ପଟକୁ ଢଳିଲେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ, ଡାହାଣ ପଟକୁ ଢଳିଲେ ଦେଖିବେ ବଳଭଦ୍ରଙ୍କୁ, ମଝିରେ ସୁଭଦ୍ରାକୁ ଟିକେ ଆଗକୁ ଯାଇ ଦେଖିଲେ ଦେଖିପାରିବେ ଏବଂ ଚକ୍ରରାଜ ଆୟୁଧ ପୁରୁଷ ସୁଦର୍ଶନ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାମ ପଟରେ ଯିଏ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଏତେ ସହଜରେ ଦେଖିପାରିବେ ନାହିଁ, ସିଏ ସବୁବେଳେ ଦୂରେଇକି ରହିଛନ୍ତି। କାରଣ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ହାତରେ ଥିଲା ଚକ୍ର, ଦ୍ୱାପର ଯୁଗରେ ଭାବଗ୍ରାହୀ ଅନ୍ତର୍ଯ୍ୟାମୀ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ଦକ୍ଷିଣ ହସ୍ତର ବୁଢା ଆଙ୍ଗୁଠିକୁ ଲାଗିକିରି ଯୋଉ ଆଙ୍ଗୁଠି ରହିଛି ସେଇ ଆଙ୍ଗୁଠିରେ ଥିଲେ ଚକ୍ର, ଯେତେବେଳେ ଇଚ୍ଛା କରୁଥିଲେ ସେତେବେଳେ ଚକ୍ରଙ୍କୁ ସ୍ମରଣ କରୁଥିଲେ, ଛେଦନ ପାଇଁ ପଠାଉଥିଲେ। ଏଠି ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଠି ଚକ୍ର ଅଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଚକ୍ରାକୃତି ଚକ୍ର ନୁହେଁ, ଏଠି ହଉଛି ଖମ୍ବ, କାରଣ ସ୍ୱୟଂ ଭଗବାନ ଜଗନ୍ନାଥ ହଉଛନ୍ତି ଖମ୍ବ, ସୁଭଦ୍ରା ହଉଛନ୍ତି ଖମ୍ବ, ବଳଭଦ୍ର ହଉଛନ୍ତି ଖମ୍ବ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଆୟୁଧ ପୁରୁଷ ଚକ୍ରରାଜ ହଉଛନ୍ତି କିଏ, ସୁଦର୍ଶନ ମହାପ୍ରଭୁ ହଉଛନ୍ତି ଦଣ୍ଡ, ବା ସିଏ ମଧ୍ୟ ଚକ୍ର କିନ୍ତୁ ଚକ୍ରାକୃତି ନୁହେଁ, ଇଏ ହଉଛି ଦଣ୍ଡ, ଧର୍ମ ଦଣ୍ଡ, ସେ ଧର୍ମର ଦଣ୍ଡ ଧାରଣ କରିଛନ୍ତି। କଳି ଯୁଗରେ ଯିଏ ଧର୍ମର ଦଣ୍ଡ ଯିଏ ଧାରଣ କରେ ସିଏ ହଉଛନ୍ତି ଦଣ୍ଡଧାରୀ, ତେଣୁ ଏଠି ଚକ୍ର ରୂପକ ଦଣ୍ଡକୁ ଧାରଣ କରିଥିବାରୁ ତାଙ୍କୁ ଆମେ ଦଣ୍ଡଧାରୀ ବୋଲି କହୁଛୁ। ତେଣୁ ଏ ପ୍ରକାର କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହଉଛି ଯେ ଜଗନ୍ନାଥ ମହାପ୍ରଭୁ ଏଭଳି ଭାବର ଦେବତା, ଏଭଳି ବିଚାରର ଦେବତା, ତାଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଯୋଉ ରୂପରେ ଯିଏ ଯେମିତି ଭାବରେ ଡାକିବ ସେ ତାଙ୍କୁ ସେହି ରୂପରେ ପାଇବ। କାରଣ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ଯେତେବେଳେ ଜଗତଗୁରୁ ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟ ଆସୁଛନ୍ତି ନବମ ଶତାବ୍ଦୀରେ, କୁହାଯାଏ ଯେ ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟ ତାଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରି ଆଣି ପୁରୀରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କଲେ ନା, ଯଯାତି କେଶରୀ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କୁ ଆଣି ପୁରୀରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିଛନ୍ତି, ତାପରେ ଆସିକି ମଠ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଛନ୍ତି ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟ, କିନ୍ତୁ ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟଙ୍କର ମଠ ସେତେବେଳେ ହେଇନାହିଁ କି ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟ ତାଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରି ଆଣି ପୁରୀରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିନାହାନ୍ତି। ବହୁତ ଭୁଲ ତଥ୍ୟ ଆମେ ଆଗାମୀ ପିଢ଼ି ଯୁବ ସମାଜକୁ ଦଉଛୁ, କିନ୍ତୁ ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟ ଆସିଛନ୍ତି, ଶଙ୍କରାଚାର୍ଯ୍ୟ ଅଦ୍ୱୈତ ବେଦାନ୍ତର ସେ ଗୁରୁ ଥିଲେ, ତାଙ୍କୁ ଜଗତଗୁରୁ ଆମେ କହୁଛେ, ଅଦ୍ୱୈତ ବେଦାନ୍ତର ଗୁରୁ ଭାବରେ ଚାରି ଧାମରେ
चारोटी मठ प्रतिष्ठा करिसेंति शंकर मठ गोवर्धनाचार्य मठ एवं अद्वैत वेदांत अर्थात द्वैत नुहे अद्वैत ब्रह्म हूँ एक कारण जगन्नाथ ब्रह्म थी जो ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या शंकराचार्य नवम शताब्दी से तार पूर्व नवम शताब्दी पूर्व जजाति केसरी उद्धार कर पुरी में प्रतिष्ठा करने शंकराचार्य शंकराचार्य से आविर्भाव होनी कि पुरी में प्रतिष्ठा करना जदिबा कर सहित जगन्नाथ संस्कृतिर जगन्नाथ उत्पत्ति जगन्नाथ उपासना सहित संपर्क नहीं आम कह शंकराचार्य आ दशम एकादश शताब्दी में रामानुचार्य आंकर सुवर्ण प्रतिमा रत्नवेदी रखिक पूजा करने शंकर पंथी मान चेषा करते सफल काम होना दशम एकादश शताब्दी में रामानुचार्य आने सी रामानुजाचार्य सुवर्ण प्रतिमा को रत्नवेदी रखा चेषा कर सफल हो पार ना ये कहार उद्देश्य हूँ जगन्नाथ पाखे कहीं बड़ नुहत समस्ते जड़े जड़े साधक जड़े जड़े सन्थ जड़े जड़े अति बेस महापुरुष किंतु मूर्ति रत्नवेदी रखिक पूजा करवा पूजा उपासना करार परंपरा यह एपर्तंत गृहित हो पारिना केवल रत्नवेदी जगन्नाथ महाप्रभु बलभद्र महाप्रभु जगजननी कृपामयी माँ सुभद्रा ठाकुराणी एवं जगन्नाथ महाप्रभु आयुध पुरुष चक्रराज सुदर्शन महाप्रभु पूजा पाँच ये चार विग्रह बाद आउ तीन विग्रह पूजा पाँच सी हेले भूदेवी श्रीदेवी परवर्ती समय आम कहे लक्ष्मी सरस्वती श्रीदेवी हेले लक्ष्मी भू श्रीदेवी हेले लक्ष्मी भूदेवी हेले सरस्वती तेणु जो लक्ष्मी सरस्वती नाम परवर्ती समय कहलु किंतु से होती भूदेवी एवं श्रीदेवी एवं नीलमाधव नीलमाधव को थानपति भाव में कहीं बसइलु ना जो नीलमाधव को अंतर्ध्यान कर दिगला जो नीलमाधव को अपसारण कर दिगला जो नीलमाधव को से हटे दिगला से नीलमाधव जगार जगन्नाथ को बसई थी एवं पुरी में माधव उपासना थी बहु काल जो कहते सत्य जुगरे त्रेतुआ जुगरे द्वापर जुगरे से जगह किए पूजा पाते से जगार माधव पूजा पाते शंख चक्र गदा पद्मधारी नारायण पूजा पाते सेठी राम अवतार भाव में स्वयं रामचंद्र पूजा पाते किंतु जगन्नाथ पूजा पा ना तेणु से जो नारायण रूपी माधव पूजा उपासनार संकेत को रखापी स्मृति में रखापी से नीलमाधव विग्रह को दारू विग्रह रूप से पूजा करागला किंतु वास्तव में देखिले इतिहास देखिले माधव बा नीलमाधव बा दुर्गा माधव जेकोसी माधव विग्रह केवल दारू विग्रह नुहत एटी व्यतिक्रम घटला रत्नवेदी जो नीलमाधव पूजा पाँच सी हेले दारू विग्रह अन्यत्र जो भी जो माधव पूजा पाँच कंटिलोर नीलमाधव बौद्ध गंधराड़ी नीलमाधव ये हूँ पाषाण विग्रह किंतु पुरी श्रीमंदिर रत्नवेदी जो नीलमाधव पूजा पाँच ये दारू विग्रह ये दारू विग्रह कर रखा जाती नवकलेवर समय जो चतुर्थ विग्रह याए से ही समय नीलमाधव को याए ये कहार उद्देश्य है जी जगन्नाथ सी नीलमाधव जी नीलमाधव से जगन्नाथ से नीलमाधव को दारू विग्रह करखाला दारू ने निर्माण कर रखाला एक अभिन्न रूपे परिगणित करने जनमानस नीलमाधव को जगन्नाथ सहित एकात्म करदे एक अभिन्न एक अभिन्न बोली प्रमाण करने प्रकार करागला परवर्ती समय विभिन्न सब जानी जात्रा खंजी दिगला जिते त्रयोदश शताब्दी में महाप्रभु को आणिक पुरी में प्रतिष्ठा करागला तापरू रथयात्रार सृष्टि ता पूर्व रथयात्रा नाला एवं जिते अड़तीस हाथ मंदिर या सोमवंशी राजा जोदाति केसरी आणिक जो गुंडीचा घर प्रतिष्ठा कले स्थापन कले जनकपुरी जन्मभूमि एवं सेठ आसिले बड़देउल को बड़देउल को गले फिर जन्म जनकपुरी जन्मस्थान को जीवासवा भितर आप गोटे नदी था मालिनी नदी से मालिनी नदी एपटे तीन रथ रोला मालिनी नदी डंगे अतिक्रम डे पारिपटे आउ तीन रथ रोला बड़गंडी देकर शरदा बाकी जाऊे गुंडीचा घर को परवर्त समय मालिनी नदी पोती दिगला से जो मौसीमा घर रही जो अर्ध शोषण रही जल को से शोषण करनी मालिनी नदी जल को शोषण करनी से देवी नाम हूँ अर्ध शोषण ये देवी हूँ बौद्ध देवी परवर्त समय जो बौद्ध धर्म विलोप है ब्राह्मण्य धर्म प्रतिष्ठा है से देवी नाम सब परिवर्तन विभिन्न जगार सब कर दिखाई मुझे जो कहते आपण मानक जो सातकोशिया गंड जो सातकोशिया गंड पाखे बैश पात रही बिनकेई कनकेई ठाकुराणी अच्छा से बिनकेई कनकेई ठाकुराणी परवर्त ना से बिनकेई कनकेई नाखे गोटे नायकपड़ा गुंफा रही नायकपड़ा गुंफार
ଶୋଭନଦେବଙ୍କ ରାଜତ୍ୱ କାଳରେ ରକ୍ତବାହୁର ଆକ୍ରମଣ ଭୟରେ ସେତେବେଳେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ସେଇଠି ପୂଜା ପାଉଥିଲେ, ସେଇଠି ତାଙ୍କର ଆଧିପତ୍ୟ ଥିଲା। ଏବଂ ରକ୍ତବାହୁ ଯୋଉ ବୌଦ୍ଧ ବିଦ୍ୱେଷୀ ଶଶାଙ୍କର ଆକ୍ରମଣ ଭୟରେ ତାଙ୍କୁ ନେଇ ସୋନପୁରର କୋର୍ଟ ସମଲେଇ, ଯୋଉ ସୁଧାଲିପ୍ତ ମଣ୍ଡପ, ବାଘାପଲ୍ଲୀର ସୁଧାଲିପ୍ତ ମଣ୍ଡପ ଏବଂ କୋର୍ଟ ସମଲେଇ ଗୁମ୍ଫାରେ 100 ବର୍ଷ ଏବଂ 44 ବର୍ଷ, 144 ବର୍ଷ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ତାଙ୍କୁ ରଖାଯାଇଥିଲା। ମଣ୍ଡପ ଉପରେ 90 ବର୍ଷ ରଖାଯାଇଥିଲା, 45 ବର୍ଷ ଗୁମ୍ଫା ଭିତରେ ରଖାଯାଇଥିଲା। ଏବଂ ସେଇଟା ଦୀର୍ଘ ବର୍ଷର ବ୍ୟବଧାନ, ଦୀର୍ଘ କାଳ ଯୋଉ ମହାପୁରୁଷ ସେଠି ମାନେ ଗୋପନ ହେଇଥିଲେ, ପାତାଳ ହେଇଥିଲେ, ତାପରେ ଯଯାତି କେଶରୀ ଉଦ୍ଧାର କରିକିରି ନବକଳେବର କରାଇକିରି ମାଟି ଖାଇକି ଛିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ହେଇଥିବା ମୂର୍ତ୍ତିକୁ ଉଦ୍ଧାର କରି ଆଣିକିରି ପୁରୀକି ସିଧା ଆଣିନାହାନ୍ତି। ତାଙ୍କର ଯୋଉ ରାଜଧାନୀ ଥିଲା ବିନିତପୁର, ଯାହାକୁ ବର୍ତ୍ତମାନର ବିନିକା ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି, କାହିଁକିନା ଶ୍ରୀପୁର ଦେଇକିରି ଆସିଛନ୍ତି ସୋମବଂଶୀ ଯଯାତି କେଶରୀ। ବିନିକା ବିନିତପୁରରେ ଯୋଉ ରାଜଧାନୀ କରିଥିଲେ, ଯୋଉ ବିନିତପୁରକୁ ଯଯାତି ନଗର ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ସେଇ ଯଯାତି ନଗରରେ ସେ ଆଣି ତାଙ୍କୁ ରଖିଥିଲେ। ଏବଂ ବିନିତପୁରରେ ରଖିକିରି ନବକଳେବର କରି ବିନିତପୁର ରଖିଲା ପରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ କାଳରେ ମହାନଦୀ କୂଳେ କୂଳେ ଆଣିକିରି ଆଣିକିରି କୋଉଠି ରଖିଲେ, ପ୍ରଥମେ ଚୌଦ୍ୱାର କଟକ। ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି ଯେ ଚୌଦ୍ୱାର କଟକ ଯୋଉ ବିରାଟ ରାଜାର ଗଡ଼ ଥିଲା ଚୌଦ୍ୱାର, ବହୁତ ଲୋକ ଜାଣନ୍ତି ନାହିଁ ଯେ ଆମର ଯୋଉ ମହାଭାରତ ସିରିଏଲ ଏବେ ଗଲା, ଯୋଉ ମହାଭାରତ ସିରିଏଲ ଯୋଉ ବିଆର ଚୋପ୍ରାଙ୍କର, ସେଥିରେ ବିରାଟ ରାଜାଙ୍କର ଯୋଉ ଗଡ଼ ଚୌଦ୍ୱାର ଗଡ଼, ଯୋଉଠି ବର୍ତ୍ତମାନ ଚାରବାଟିଆ ହେଇଛି, ଚାରବାଟିଆ ମାନେ ଚାରିଟା ବାଟରୁ ଚାରବାଟିଆ, ଯୋଉଠି ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିଫେନ୍ସର ଯୋଉ ଅଧିକୃତ ଅଞ୍ଚଳ ରହିଛି, ସେଇଠି ବିରାଟ ରାଜାଙ୍କର ଗଡ଼ ଥିଲା। ଏବଂ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି କିଚକେଶ୍ୱରୀ କିଚିଂ, ମୟୂରଭଞ୍ଜର ଖିଚିଂ ବା ଯୋଉ କିଚିଂ ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି, କିଚକେଶ୍ୱରୀ ପୂଜା ପାଉଛନ୍ତି, ସେଠି ବିରାଟ ରାଜାଙ୍କର ଇଷ୍ଟ ଦେବୀ ସେଠି ପୂଜା ପାଉଥିଲେ, ଏ ସମଗ୍ର ଅଞ୍ଚଳ ଥିଲା ତାର। ଏବଂ ଚୌଦ୍ୱାର ଗଡ଼, ଚୌଦ୍ୱାର କଟକ ହେଲା ପ୍ରଥମ କଟକ, ସୋମବଂଶୀ ରାଜା ଯେତେବେଳେ ଦ୍ୱିତୀୟ ଯଯାତି ଯେତେବେଳେ ଆସିଲେ, ସେ ମଧ୍ୟ ଏଇ ବାଟ ଦେଇ ଆସିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏଇ ଜାଗାରେ ଏଇ ବାଟ ଦେଇକି ଯାଇଛନ୍ତି ଚୌଦ୍ୱାର କଟକ। ତାପରେ ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ସତିଆ କଟକ, ଅମରାବତୀ କଟକ, ପଞ୍ଚ କଟକ ଭିତରେ ଚୌଦ୍ୱାର କଟକ, ତାପରେ ଆସିଲା ସତିଆ ଅମରାବତୀ କଟକ, ତାପରେ ଗଲେ ଯାଦବପୁର ବିରଜା। ବିରଜା କ୍ଷେତ୍ର ହେଉଛି ଦଶାଶ୍ୱମେଧ ଘାଟ ବୈତରଣୀ ତୀର୍ଥ, ଯୋଉଠି ଆପଣଙ୍କର ଅତି ପ୍ରାଚୀନତମ ଯୋଉ ପାଣ୍ଡବ ମାନେ ମହାଭାରତ ଯୁଗରେ ଯୋଉ ଯାଇଥିଲେ ଅଜ୍ଞାତବାସ କରିଥିଲେ, ବୈତରଣୀ କୂଳେ କୂଳେ ଯାଇଥିଲେ, ସେଠି ସେ ଯୋଉ ଜାଗାରେ ସେ ଯାଇଥିଲେ ଦଶାଶ୍ୱମେଧ ଘାଟ ରହିଛି। ଏବଂ ଯଯାତି କେଶରୀ, ସୋମବଂଶୀ ଯଯାତି କେଶରୀ ଯାଇଛନ୍ତି ଚୌଦ୍ୱାର ଦେଇକିରି, ସତିଆ ହେଇକିରି ଯାଇଛନ୍ତି ଅମରାବତୀ କଟକ ଦେଇକିରି, ସେ ଯାଇଥିଲେ ଯାଦବପୁର କଟକ ବା ବିରଜା, ଯାଦବପୁରୀ ବା ଯାଦବପୁର କଟକ ବା ଯାଦବପୁରୀ। ଏବଂ ତାହା ମୋର ବିଶ୍ୱାସ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଉ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ପୁରୀ, ପୂର୍ବରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ପୁରୀ ଥିଲା, ତାହା ହଉଛି ଯାଜପୁରୀ, ବିରଜାପୁରୀ, ବିରଜା ମା, ବିରଜା ଠାକୁରାଣୀ, ଯୋଉ ବିରଜା ହଉଛନ୍ତି ବିମଳାଙ୍କର ଅଂଶ, ଯୋଉ ବିରଜା ହଉ ଯିଏ ବିମଳା ସେ ହଉଛନ୍ତି ବିରଜା, ଯିଏ ବିରଜା ସେ ହଉଛନ୍ତି ବିମଳା। ତେଣୁ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ପାଖରେ ଭୋଗ ଲାଗିଗଲା ପରେ ତାହା ଯେତେବେଳେ ବିମଳାଙ୍କ ପାଖରେ ଲାଗି ନ ହବ, ତାହା କେବେ ମହାପ୍ରସାଦ ହେଇପାରିବ ନାହିଁ। ତେଣୁ ବିମଳାଙ୍କ ସହିତ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ସମ୍ପର୍କ, ଇଏ ହଉଛି ତନ୍ତ୍ରର ସମ୍ପର୍କ, ଇଏ ହଉଛି ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀର ସମ୍ପର୍କ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ଆମେ ଯୋଡ଼ିଦେଲୁ, ବିମଳାଙ୍କ ପରିବର୍ତ୍ତେ ଆମେ କମଳାଙ୍କୁ ଯୋଡ଼ିଦେଲୁ। ତେଣୁ ବିମଳା ବିରଜା ଇଏ ହଉଛନ୍ତି ଏକ ଅଭିନ୍ନ। ଏବଂ ମଙ୍ଗଳା ଯୋଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ସାରଳା ଠାକୁରାଣୀ, ଯୋଉ ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ମଙ୍ଗଳା ଠାକୁରାଣୀ, ଯୋଉଠି ପ୍ରାଚୀ ନଦୀ କୂଳରେ, ଯୋଉଠି କାକଟପୁର ମଙ୍ଗଳା ପାଖରେ ଯେତେବେଳେ ଦାରୁ ଅନ୍ୱେଷଣ ପୂର୍ବରୁ ଦୈତାପତି ମାନେ ଅଧିଆ ପଡ଼ନ୍ତି, ସିଏ ମଧ୍ୟ ସେଇଭଳି ଏକ ସ୍ୱର। ଏବଂ ଦେଖନ୍ତୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଦାରୁ ଅନ୍ୱେଷଣ କଲାବେଳକୁ ମଙ୍ଗଳାଙ୍କ ପାଖରେ ଅଧିଆ ପଡ଼ୁଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏପଟରେ ବିରଜା, ଏପଟରେ ରହିଲେ ବିମଳା, ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ରହିଲେ ବିମଳା, ଏବଂ ଝଙ୍କଡ଼ ରହିଲେ ସାରଳା, ଏବଂ ପ୍ରାଚୀ ନଦୀ କୂଳରେ ରହିଲେ ମଙ୍ଗଳା, ଇଏ ହଉଛନ୍ତି ଏକ ଅଭିନ୍ନ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଏ ଚାରିକୁ ମିଶେଇକିରି ଆମେ କମଳା ବା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ନାରାୟଣ ସ୍ୱରୂପରେ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କ ସହିତ ଯୋଡ଼ିକିରି, ଯିଏ ବିଷ୍ଣୁ ସିଏ ଜଗନ୍ନାଥ, ଯିଏ ଜଗନ୍ନାଥ ସିଏ ବିଷ୍ଣୁ, ଅତେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ହଉଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ସହଧର୍ମିଣୀ ବା ଧର୍ମପତ୍ନୀ। ତେଣୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ଆମେ ଯୋଡ଼ିକିରି ସିଂହଦ୍ୱାର ଗୁମୁଟ ପାଖରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ରଖିଲୁ, ଆଉ ବହୁ ଜାଗାରେ ଆମେ ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ରଖିଲେ। କିନ୍ତୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ କନସେପ୍ଟ ବା ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଚେତନା ବହୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆସିଛି। କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ବିରଜା, ତାପରେ ଆସିଲେ ବିମଳା, ତାପରେ ଆସିଲେ ମଙ୍ଗଳା, ତାପରେ ଆସିଲେ ସାରଳା। ଏ ଯୋଉ ବିରଜା ଏବଂ ସାରଳା, ମଙ୍ଗଳା ଏବଂ ବିମଳା, ଇଏ ହଉଛନ୍ତି ମୂଳ, ଇଏ ହଉଛନ୍ତି ବୌଦ୍ଧ ଦେବୀ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆମେ ତାକୁ ହିନ୍ଦୁ ଦେବୀରେ ପରିଣତ କରିକିରି ଏଇ ପ୍ରକାର ନାମ ଆମେ ଦେଲୁ। ତେଣୁ ବିରଜା ପୁରୀ, ଯାଜପୁରୀ ମୋର ଧାରଣା ଇଏ ଥିଲା ପ୍ରକୃତ ପୁରୀ। ଏବଂ ଏଇ ବାଟ ଦେଇକିରି ବିରଜା କ୍ଷେତ୍ର ଦେଇକିରି ସମୁଦ୍ର କୂଳେ କୂଳେ ଯାଇକିରି ବାଙ୍କ ମୁହାଣରେ, ବାଙ୍କି ମୁହାଣରେ ଲାଗିଲେ ଯୋଉ ଦାରୁ କଥା କୁହାଯାଉଛି, ଯୋଉ ସାରଳା ମହାଭାରତରେ ଦେଉଳ ତୋଳାରେ ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ ପଞ୍ଚସଖା ଯୁଗର
कवि मानकर साहित्य कृति भितर जो कृष्ण दरपड़ा पिंड को समुद्र में मेली देवा जारा एवं अर्जुन को शून्यवाणी है शून्यवाणी अनुसार मेलीदे से ही दरपड़ा पिंड भाषीभाषी आसला समुद्र भाषीभाषी आसिक शंखचक्र गदा पद्मधारी गोटे दारू रूपातरित होगा गोटे खम्बरे रूपातरित होगा गोटे गंडी रूपातरित होता मुझे गुच्छ पूजार खम्ब पूजा गंडी पूजा देखी से शंखचक्र गदा पद्मधारी जो गंडी टी गोटे खम्बटी भाषी भाषी आसूसी समुद्र भितर राजा को स्वप्नादेश आसिक कूड़े लगी मत तू उद्धार कर एवं राजा इंद्रदुम्न स्वप्नादेश सैन्य सामन देकी उद्धार कर आणिकी जो वर्तमान जो कहते जनकपुरी तार उत्तर कौन जो कोईली वैकुंठ रही से मानने दशम एकादश शताब्दी मंदिर पूर्व से ही जगह पूजा पाते से मृत्यु होता से नवकणव रही तारी भितर एवं त्रयोदश शताब्दी आसला उत्तर द्वार कोईली वैकुंठ निर्माण होगा कोईली वैकुंठ से अस्थायी कुटीर कर नव नुआ जो खम्ब आसूसी जो आप दारू अन्वेषण कर दारू आसूसी से दारू से जगह रही मूर्ति निर्माण कर बड़ी मान द्वारा मूर्ति निर्माण कर मोर कहार उद्देश्य हूँ ये जो भाषीभाषी आसवा कृष्ण परवर्ती रूप जगन्नाथ को एक अभिन्न कहवापी ए प्रकार सारा महाभारत को आरंभ कर विभिन्न पुराण भितर जोड़ दिखाई स्कंद पुराण उत्तराखंड पुरुषोत्तम महात्म भितर जोड़ दिखाई बहु पुराण भितर जोड़ दिखाई तार उद्देश्य हूँ क्षेत्र महिमा प्रचार करवा क्षेत्र प्राचीनता प्रकाश करवा क्षेत्र जी क्षेत्रेश्वरी क्षेत्र जी अभिष्ठित देवता प्राचीनता को परिप्रकाश करने ये प्रकार पुराण ग्रंथ सब लिखाई दशम एकादश शताब्दी चाटेश्वर मंदिर शिलालेख में ये प्रकार वर्णना रही पुराण गुड़िक परवर्त समय सृष्टि कराई जो पुराण गुड़िक परवर्त समय सृष्टि करागला एहगला जिते आप गोटे धर्म पर आ गए धर्म आसे जो बौद्ध धर्म विलोप है से बुद्ध जगार बौद्ध धर्म जगार शैव धर्म प्रचार प्रसार है आप जानती बर्तमान जो भुवनेश्वर लिंगराज मंदिर अच्छी से लिंगराज मंदिर को कई कई अशोकान पिलार बोली कह अर्थात बहु बौद्ध कीर्तिराजि को शैव कीर्तिराजि परिणत कर दिगला कारण बुद्ध सहित शैवर संपर्क मुझे गोटे खम्ब भितर जो लिंग देखी लिंगाकृति जो खम्ब देखी विग्रह देखी गोटे लिंग आउ गोटे ओलट लिंग रखीदे जमी जगन्नाथ रूपातरित हो जाए जगन्नाथ परिणत हो जाए तेणु ये जो निराकार प्रतीक धर्मी लिंगरे कन्वर्ट रूपातरित करदे कहीं ताको अविश्वास करेंगे ना समस्त ग्रहण करदे तेणु बौद्ध धर्म विलोप होते शैव धर्म प्रचार हो लिंग भितर रुद्र को रखी जाएगा रुद्राभिषेक आमर जो हिंदू धर्म परंपर ब्राह्मण्य धर्म परंपर रुद्र रूप से शिव को उपासना करागला जी रुद्र सी होंगे शिव एवं रुद्र अभिषेक करगले रुद्र अभिषेक कले से फल मिल तेणु ये वैदिक धर्म ब्राह्मण्य धर्म रीति नीति पूजा उपासना परवर्त समय जोड़ी दिगला किंतु जो विशुद्ध काठकम्बर पूजा उपासनार परंपरा यह हूँ प्राचीनतम परंपरा यह हूँ आदिम अदिवासी सबरमानी परंपरा आप जानती जे द्राविड़ स्थान पर सबर स्थान था समग्र उत्तर पूर्व भारत था सबरी स्थान तेणु तो सबरी स्थान भितर यही सबर अधिष्ठित देवता जगम बा कितुम जहाँ दारू देवत बेणीमात पाड़ी लिखिंट से प्रथम कर जो आलोचना करबर देवता दारू देवता हूँ जगन्नाथ से भीषण भयंकर भाव प्रतिरोध कराइला विरोध कराइला कितु मार्गदर्शक थे पंडित नीलकंठ दास पंडित नीलकंठ दास तत्वावधान में डॉक्टर बेणीमाधव पाढ़ी जो दारू देवता जो ग्रंथ से मानने थेसीस गवेषणा निबंध से लिखिले प्रथम कर जगन्नाथ कितुंगनाथ गोटे आंचलिक देवता परवर्त समय जगतनाथ जगन्नाथ रूपातरित हेले जो आम आलोचन कहते 717 इंद्रभूति ज्ञान सिद्धि ग्रंथर मंगलाचरण से जो प्रणिपत्य जगन्नाथ कथार उल्लेख रही से जगन्नाथ होती बुद्ध रूपी जगन्नाथ प्रकृत जगन्नाथ एवं से ही जगन्नाथ को बर्तमान एकविंश शताब्दी में आम पूजा करुचु कारण एवं जो कलेवर टी आम देखुचे जदिओ से आम मान हाथ कर हाथ मान हाथ पापुनी ना कि महाभाव रही गोड़ ना पाद ना कि गोड़ भ्रम सृष्टि कर आखि रही कि आखिर गोला ना जब आखि अच्छी गोला ना तो आम कमी कही पार साकार रूप पाटी ना कान ना कि आम गोटे साकार रूप देवाई चेष्टा कर जगन्नाथ एवे मध्य निराकार प्रतीक धर्मी शून्य ब्रह्म रूप से पूर्ण ब्रह्म रूप से
गोटे गोटे ब्रह्म स्वरूप को जदि उपलब्धि करेंगे जगन्नाथ भितर जो ब्रह्म रही मनीष भितर से जन्म रही से ब्रह्म रही 84 लक्ष जीव भितर आपणकर जीवजंतु कहतु पशुपक्षी कहतु कीट पतंग कहतु मान जेकोसी जीवंत तरुणता कहतु प्रत्येक देहरे जीवन अच्छी तेणु ये जो जन्म पर जन्म अर्थात जड़े मरुची आउ जड़े जन्म हो गोटे जन्म पर आउ गोटे जन्म ये जो 84 लक्ष भितर आत्मजात होती ये जन्मटा चली जन्म एवं मृत्यु मृत्यु एवं जन्म ये दुईटी को परिप्रकाश करने मर्त्यमंडल मनीष रूप से जन्म होती जगन्नाथ महाप्रभु एवं मनीष भली जन्म मृत्यु लीला रहस्य रो मर्त्यमंडल देह बही देवता हेले भी मरई महाप्रभु जगन्नाथ एकमात्र देवता जे कि मृत्यु मुखर पड़ुंट मृत्युवरण कर आउ पृथ्वी कौन सी देवता मरुना आपे कौ देवता मरुंच कही मरुना स्वयं सी निजे जा रथयात्रा बर्षे दुई थर से रथयात्रा जाऊँगी दुई थर जा बाहर को रत्नवेदी बाहर को गोटे है स्नान जात्रे मंच मंडप मंच स्नान मंच उपर स्नान मंडप उपर स्नान कर द्वादश जात्रा भितर दुईटी जात्रे से बाहर को जाती रत्नवेदी चारि बाहर को आसती गोटे स्नान जात्रा जहाँ जून 5 तारीख देखिए आउ गोटे हूँ जून 23 तारीख जो रथयात्रा ये जो वर्ष दुई थर रत्नवेदी छाड़ बाहर को आवल भक्त मान को दर्शन देवा अर्थात भक्त जो भी महाप्रभु जगन्नाथ से हूँ भक्तर ठाकुर भक्तर भगवान से अति आपणार समग्र विश्ववासी देखापी पगल कृपा आशीष टे पाइबापी पगल कहीं जहां पाखे जाति बड़ नुहे जगत बड़ सी हूँ जगत नाथ जगन्नाथ तांकर सबु बड़ से बड़ देउल दांड बड़ बड़ दांड दधी महोदधी पतका पतित पावन चक्र नील चक्र सब बड़ कारण सी एभली विशाल ठाकुर एभली विशाल हृदय ठाकुर एभली विशाल हृदय ठाकुर समग्र पृथ्वी में विरल एवं पाखे किसी बाच विचार ना जाति वर्ण धर्म संप्रदाय निर्विशेष से एकमात्र जीवंत ठाकुर कुंडेले आपणार करे से सांगे सांगे तथास्तु कर दिखती बर दी कि बलभद्र को कई कुंडाते ना आपण मैंने जानती 2015 जो नवकलेवर है ये नवकलेवर पर जो विग्रह होती ये विग्रह को जब आपने देखिए अनुभव करते भयंकर ठाकुर होती कहीं जानती तार कथा आमर लिखिंट शिवकल्प निर्घंटे अच्युतानंद दास अच्युतानंद महापुरुष पंचशखा जुगर ख्रीट 16 शताब्दी श्रेष्ठ कवि वयोज्येष्ठ कवि जे कि अच्युतानंद दास अच्युतानंद महापुरुष लिखिंट ये बलभद्र हेबे राजा कानू परिचार सुधर्मा स्वभाव शिव जाग्रठार यू बलभद्र हेबे राजा आगुरी जगन्नाथ महाप्रभु राजा थे अर्थात जगन्नाथ महाप्रभु बर्तमान 2015 बर्तमान सत्य युग आसुची मान कलीग जाऊँगी सत्य युग आसुची ये समय बलभद्र होती राजा बलभद्र होती प्रलयर देवता बलभद्र होती तांडवर देवता बलभद्र होती अनंत सुसु गर्जन कर देखते ये निकट अतीत कोरोना भितर सुसु गर्जन करपन के क्षति करा साप जमी सुसु गर्जन कै ये बात्या गर्जन कर जाए बलभद्र होती स्वयं अनंत जगन्नाथ मध्य अनंत क्या जगन्नाथ सर्पाकृति मुखमंडल नागचक्षु अपलक नेत्र मुखमंडल हूँ नाग अर्थात उपर भाग हूँ मुखमंडल तल भाग हूँ गंडी उपर भाग हूँ नाग तल भाग हूँ खम्ब तल भाग हूँ लिंग तेणु ये उभयर सम्मिश्रण देवता जगन्नाथ प्रोफेसर प्रोफेसर हरिहर कानु प्रोफेसर हेलो सर प्रोफेसर हरिहर कानून को म्यूट हो जाई छी म्यूट हो जाई छी म्यूट हो जाई छी डियर लर्नर्स आपण माने टिके शांत रहंतु डायल करा जाए नंबर टी हेलो हाँ
हाँ प्रोफेसर हरिहर कानून गो हाँ आम शुनी पार मु भावुची आम पाई बहुत प्रश्न आसी जाइछ गुडाई प्रश्न अछि पिला मान को टिके हमर तांकर क्लियर करबा संशय आउ किछि जदि वक्तव्य अछि आपण 2-4 मिनिट रे ताको कंक्लूड करि पारंती बा मोर आउ टिके कहिबार अछि हाँ ठीक अछि कंक्लूड कर पूर्ण ब्रह्म जगन्नाथ महाप्रभु जे कि मणीष रूप से मानव रूप से कली युग रे पुरी श्रीक्षेत्र रत्नवेदी रे पूजा पाउचंती से जगन्नाथंकर संस्कृति को आपण माने बंचे रखंतु तांकर आदर्श रे अनुप्राणित होई मानववाद रे माने स्वरूप को आपण माने ग्रहण करंतु आमे भलो मणीष हवा उचित कारण आमे खाई पी सुआ पिला जन्म करिकि बुढ़ा बुढ़ी कि संसार विधान पे जन्म हईने आमे तो जन्म हिचे मरीबा माने पुनरपि जन्मम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम जन्म मृत्यु रो लीला लागिछि अंतुड़ी शाल निया एवं मशाणी रो निया दुईट निया आतजात हो मरवा निश्चित किंतु जदि आम समस्ते मरवा किंतु जगन्नाथ महाप्रभु जेहेतु मरुचंती भर्तृमंडल देह वही देवता हेले मरई तेना आम जदि मरवा तेल एभली कर्म करवा जगन्नाथ महाप्रभु जो कर्म कर प्रेरणा देखते जो आदर्श जो व्यक्तित्व परिप्रकाश जो चेतनार परिप्रकाश परोपकाराय स्वर्गाय पाराय पापाय परब्रह्मम अन्यर उपकार करबा उचित धर्म अन्यर क्षति करबा उचित अधर्म आमे कर्म करबा जो कर्मर फल आमे मलावळे नेकिर जिबा ताही होउचि मानववादर संस्कृति ताही होउचि जगन्नाथ संस्कृति जगन्नाथ सबुळे कहउचन्ती मु आजि अछि काली नाही आषाढ़ शुक्ल एकादशी रे रथ उपरे सुनावेश होउचन्ती आउ घंटा परे आउ सुनावेश नाही एवं कार्तिक मास रे राधा दामोदर बेश होउचन्ती राधा दामोदर बेश होउचि साधा शिल्पट गोटे धोती टे पिंधुचार अर्थात आज जे राजेन्द्र आसने काली से फकीर काली जे फकीर आज जे राजेन्द्र आसने तेणु ये धन जीवन जौवन आकु नहीं गर्व करवा मु बड़ मोट संसार रे कई बड़ ना जगन्नाथ संस्कृति प्रति गोटे अपमान हम जदि प्रकृत कायमन वाक्य महाप्रभु जगन्नाथ को भल पाऊे आम तर आदर्श अनुप्राणित हो चिंता चेतना व्यक्तित्व एवं जो महाप्रसाद जो महाप्रसाद छुआ छुआ ना ब्राह्मण हाथ रू चंडा छड़े खाइब आपण मैंने आनंद बजार रे महाप्रसाद सेवन कर आसतु आउ जन जा लगे महानंद खाई निजर मुंडे हाथ बड़ी दब देखु कि भल पाइबा जदि ये कली युगर मनीष मनीष को भल न पाइब मनीष मनीष को स्नेह प्रेम बांधि न पार तेज जगन्नाथ संस्कृति विषय नहीं परीक्षा भल नंबर पाइबा जगन्नाथ विषय पढ़वा कि जी जगन्नाथ को प्रकृत भल पाँच बाप माँ को भल पाँच देवदेवी को जी भल पाँच जीवंत ठाकुर भाव जी बाप माँ को भल पाँच तेल जगन्नाथ भितर बाप माँ को देखु बाप माँ भितर जगन्नाथ को देखु निज भितर जगन्नाथ सत्ता को उपलब्धि करूँ ताही हूँ जगन्नाथ संस्कृति वैशिष्ट्य एवं जगन्नाथ चेतनार ताकि महनीयता तेणु जो मैंने आमर जो राज्य मुक्त विश्वविद्यालय छात्र छात्री जो मैंने सब जगन्नाथ संस्कृति विषय नहीं मोर विनम्र निवेदन जे से जगन्नाथ के भूलु ना बाप माँ को केवे भूलु ना जीवन में केवे मीछ कह चिंता करूँ ना सत कही पचे मले मरबी सत कही पचे मले मरबि तेणु सत कह चिंता करूँ एवं जीवन में का ठकतु ना जीवन में क्या प्रति के असूया भाव रखु ना एवं जीवन में मरवा को भय करूँ ना सत कह भूलु ना कि जीवन में मरवा कोय करूँ ना यही दीटा जिनस जो आप जीवन में मन रखिए मुझे जगन्नाथ संस्कृति से ही लोक ही बुझीपारी से ही पिला ही बुझीपारी से ही मनीष ही बुझीपारी कली युगर से ही हूँ ठीक मनीष से ही हूँ ठीक लोक कारण जहाँ आम कमेले तो सांगे नहींक्र जा ना जहाँ नहींक्र जा पचर गोड़े आम जगन्नाथ को पाइबा आम आत्मा कुशल सर्वसिद्धि हसी कहती जदुपति तेणु आम जदि आम आत्मा को सुखी सुख व खुशी कर पारे अन्नर आत्मा को चिन्ह पारे अन्नर मनीष पणिया को चिन्ह पारे तेणु आत्मा को आत्मार निरेकि देख तेरे पाइबू ईश्वर भेट जगन्नाथ भेट जदि आम जगन्नाथ को पाइबा चाहूचे काय मन वाक्य जगत प्रेम से ही भक्ति विश्वास श्रद्धार आम जगन्नाथ को पाइबा जदि विश्वास ना तो किसी ना ये कली युगर अविश्वास अंधविश्वास मनीष सब सन्देह भितर रही सन्देह भितर रही पाइबनी फांकी देले किसी पाइबनी क्या भाग शेष हूँ शून तेणु मानते जन्म हे मरवा निश्चय मृत्यु बुझे ना बुढ़ा कि भेडिया जम देखे ना टा मशाणी बुझे ना धनिकी गरीब सत्य से ही जुई शिका फुंगुला देहरे जन्म लभिचु फुंगुला तु जीवु चली केते तु करुचु गर्व अहंकार शरीर तो माटी बाली दान धर्म कर जीवन तो भी तु त्याग कर अहंकार
मशाणी जब विदाय तु नबु सुभुति जयकार सुभुति जयकार सुभुति जयकार जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ। प्रोफेसर हरिहर कानुनगो आमको विमुग्ध कर देछंती आपणकर विद्वता आपणकर आवेग आपणकर ज्ञान आपणकर धी शक्ति सबु द्वारा समाहित होई आज आपण विद्यार्थी मानकु श्री जगन्नाथ संस्कृति संपर्क श्री जगन्नाथ महात्म्य संपर्क अति चमत्कार वक्तव्य उपस्थापन कले। आमे ओडिशा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय जगन्नाथ निकट रे प्रार्थना करूछि आपण सुख शांति समृद्धि रे थाई श्री जगन्नाथ ए धर्म को आहुरी प्रचारित और प्रसारित करंतु। आम पिला माने आपण को वक्तव्य परे बहुत खुशी बहुत आनंद प्रकाश करछंती आपण जो चित्र माध्यम रे बुझाइछंती ताहाकु से माने बहुत बहुत सुंदर भाव रे ग्रहण करछंती समस्ते कहिसेंती अति चमत्कार आमर कृतज्ञता प्रोफेसर हरिहर कानुनगो महोदय को बोली आम विद्यार्थी माने कहिसेंती तांकर किछि संशय अछि आमे से संशय दूर करिबा। प्रथम संशयटी होउछि सबरंक द्वारा स्थापित ब्रह्म श्री जगन्नाथ ब्रह्म ठारु किपरि भिन्न आउथरे कहि दउछि सबर माने आउ सेतबेले ब्रह्म पदार्थ को तो जहां बुझिछन्ती तांकर भाषा रे से माने लुहार किरा पिटी कि ब्रह्म स्थापन करूतिले जोडा कि परवर्ती समय रे जजाति केसर तो उद्धार करले सेतेबेले जो माटी काई छिन्न भिन्न होइतला जो सोनपुर रो गोपाली जो गुंफा भितरे जो कोट समले गुंफा भितरे महाप्रभु थिले ता भितरे जो ब्रह्म पदार्थ थिला सेही ब्रह्म पदार्थ को देखिकिरी सेही ब्रह्म पदार्थ भी रक्षा करि किना ब्रह्म केबे लीन होगे नाही। आपण जानती जो 1568 रे कला पहाड़ तले आक्रमण कला तांकु जेकिरी माने घोड़ा पिठी बांधी पछे पछे बांधिकिरी टांग टांग चम दौड़ी नाकु पणा करी चम दौड़ी बांधिकिरी जेबे गंगा कूल पर्यंत नेला एवं नेइकिरी ताकु तोले पोड़ला सेतेबेले माने शरीर किसी अंग पड़ी महाप्रभु किंतु मूल शरीर टी पोड़ला नाही। एवं जो कथा आम कहते जो कृष्ण दलपड़ा पिंड को समुद्र में मेली देले बोलिकी जारा और शबर मिलित होकरी शून्यवाणी अनुसार मेली देले बासी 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 माने श्रीकृष्ण दरपड़ा पिंड दारू रूपांतरित होते भासी भासी आसिकी महानदी कूले कूले बांक मुहाण बांकी मुहाण होंक मुहाण बांकी मुहाण बांक मुहाण पाखे लगला से जो मटिया नई मूषा नई जो समुद्र को लगी लगला राजा इंद्रदम्न उद्धार कर आणले से ब्रह्म पदार्थ टी रही ब्रह्म पदार्थ टी के जाई ना परवर्त समय आम देखुचे जो जजाति केसर उद्धार कर आणले मटिकाई छिन्न भिन्न हो जाइए सत किंतु ता भीतर जो ब्रह्म पदार्थ थे निखुण रही स्वच्छ रही क्षय ना से ब्रह्म पदार्थ को आणिकी जो नवकलेवर करनीतपुर बिनिका राजधानी जजाति नगर आतीष्ठा कले से पुरी आणिकी अठर जो डेउल या गोटे हड़प गोटे मानने पटोल मान हूँ गोटे आटू घर से मंदिर है मंदिर कनसेप्ट आसीना गोटे आटू घर काठर निर्मित घरे से रखिले सेठी जो ब्रह्म थिला अर्थात जजाति केसरी उद्धार कलापर महाप्रभु भितर जो ब्रह्म थिला सेही ब्रह्म पदार्थ को रखी एवे जो ब्रह्म पदार्थ को परिवर्तन करा जाउची दुआसल पड़िले नवकलेवर समय सेही ब्रह्म पदार्थ को रखा जाउची के गोपन रखा विधि रही दैतापति मान मना कर ज्ञानी बंधु कुटुंब मान मना कर ब्रह्म पदार्थ विषय किसी कह ना कारण जो हाथ से कपड़ा घुड़ा जाए आखिरे अंध पुटले बंधा जाए से ब्रह्म पदार्थ कि पदार्थ ताकूली स्पर्श मध्यम रो दृश्य मध्यम रो अनुभव मध्यम रो जमती कहीं जापर ना से एक गोपन वस्तु ता एक गोपन पदार्थ ताकू वर्णना करवा उचित नुहे जी वर्णना कर सी वर्ष भितर मर से विश्वास रही जो दैतापति ब्रह्म परिवर्तन करती से वर्षक भितर मृत्युवरण कर करती या केते दूर सत्य आपण माने बुझिले जानी परिबे किंतु एठी मोर कहिबार कथा होची जे जगन्नाथंकर ब्रह्म विषय रे जानिबा जान जगन्नाथंकर कार्यकलाप तांकर जीवन शैली तांकर जो रीति नीति ता भीतर जानिकिरी आमे अमर जीवन को शुद्ध पुत पवित्र करिबा तनु ब्रह्म जो विश्वावसु सबर जो ब्रह्म रखी पूजा करूतला एवं जो आदिम आदिवासी सबर माने जो खंभ पूजा करूतले सेठी जो लुहार कंटा मारिकिरी हृदय कीड़क रूपे हृदय रोपण करुले सब गोटे अर्थात ब्रह्म गोटे विश्वास गोटे धर्म गोटे चेतना गोटे विचारधारा गोटे या के भिन्न हम ना कि जहाँ रोता भितर ताको आम विश्वास मानि ना
विश्वास मिलरी हरी तर्के बहुत दूर जो विश्वास अच्छी से अविश्वास अंधविश्वास दूरे जो सत्कर्म अच्छी से कुकर्म अकर्म रही अकर्म वासुदेव प्रीति कर्म करले नाश जानती तेणु आम कर्म भितर विश्वास रखा कर्म भितर यह कर्म करवा से कर्मर सत्कर्म हम एवं से कर्मर फल आमको ठीक मिल तेणु जहा पूर्व जो ब्रह्म पूजा पाते आदिम अधिवासी सबर मान भितर जो ब्रह्म पूजा पाते शोभनदेव राजत्व काल में 144 वर्ष कोट समलई गुंफा रे से छोलिया पहाड़ रे से बाघा बाघा लिप्त सुधालिप्त मंडप रे से जो जगार पूजा पाते जो ब्रह्म थे से ब्रह्म जो कला पहाड़ जो आक्रमण कला 1568 मुकुंददेव राजत्व काल में जो मृदंग पुरे आनी विष्णु भक्त विश्वर महांती आनी मृदंग पुरे आनी गड़ कुजंग रखी ब्रह्म पुरे आनी मृदंग भितर एवं ओलिया ब्रह्म को रखी पूजा करुते परवर्त समय गड़ कुजंग मूर्ति निर्माण हेले मंदिर निर्माण हेले से पूजा पाइले परवर्त समय रामचंद्र देव समय उद्धार कर आनी पुरी से नवकलेवर कर ब्रह्म पदार्थ को रखिक पूजा उपासना चलला ब्रह्म केवे क्षय हुए ना ब्रह्म केवे लीन हुए ना ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या जो शंकराचार्य नवम शताब्दी कही ब्रह्म हूँ सत्य धर्म हूँ सत्य मनीष पणिया हूँ सत्य मानविक मूल्यबोध हूँ सत्य तेणु सत्य गोटे रही सत्यटा कौटी लुकायित अवस्था अच्छी कौटी भितर रही तेणु आम जो निराकार प्रतीकधर्मी पूजा उपासना भितर आम सत्य सन्धानी हवा अर्थात अंतर्मुखी चेतनार विकास कर बर्तमान आम जो साकार प्रतिमाधर्मी पूजा उपासनार व्यवस्था कर गणेश पूजा सरस्वती पूजा लक्ष्मी पूजा दुर्गा पूजा करी आम जो मृन्मय माटीर मूर्ति करी से आम जो ब्रह्म स्थापना करी जो पूजा उपासना करुचु ता कौन पूजा उपासना अच्छी आमर पूजा जीक नुहे बाह्य आडम्बर चाकचक्य मूर्ति केमती कंपिटेसन आम मूर्ति भल हम आम तोरण के भल हम आम डेकोरेसन के भल हम ये अहंकार आसी जाऊँ बाह्य चाकचक्य भितर बाह्य छलना भितर ये प्रकृत मूर्ति पूजार परंपरा ये प्रकृत आध्यात्मिक चेतनार परंपरा हजी हजी जा कमी कमी जाऊँगी साकार पूजा उपासना बंद हो दरकार कोरोना आज बंद कर दे बहु मठ मंदिर आश्रम आज बंद हो तार कारण हूँ से पूजा नाला से उपासना ना अंतर्मुखी चेतनार विकास नाला से सब अनैतिक असामाजिक व्यभिचार होता देखो कोरोना बर्तमान बंद कर दे तार कारण हूँ आम जो सत्य रहा धर्म रहा नीति रहा न्याय रहा निजर मनीष पणिया को विकास करवा अंतर्मुखी चेतनार विकास करवा हब जगन्नाथ संस्कृति मूल मंत्र से जगन्नाथ महाप्रभु भितर जो ब्रह्म पदार्थ टिक रही जगन्नाथ होते जीवंत ठाकुर ये कली जुगर से एकम्र जीवंत ठाकुर डाकिले करे से ही करें कारण से होंगे एकम्र सत्य तेणु ये ब्रह्म पदार्थ को केवल अलग भावे ना आदिवासी जो कंटा पिटुला जो ब्रह्म एवं शोभनदेव राजत्व काल जो ब्रह्म एवं जजाति केशर जो उद्धार कर नवकलेवर कर ब्रह्म स्थापना कर मूर्ति को आनी विनीतपुर बिनिका चौद्वार कटक अमरावती कटक बीरजा कटक जाजपुर कटक बीरजापुरी ताही होती प्रकृत पुरी तापर जो पुरुषोत्तम पुरी को आणले जो पुरुषोत्तम क्षेत्र जो नृसिंह नाम अनुसार जो पुरुषोत्तम क्षेत्र रही आपण मानक ये कही रखे पुरुषोत्तम नृसिंह तीन ठाकुर दी ठाकुर को आ जाए जड़े हूँ मर्यादा पुरुषोत्तम श्रीराम हूँ पुरुषोत्तम एवं द्वापर युगरे निरामय भगवान कृष्ण हूँ पुरुषोत्तम एवं नृसिंह हूँ पुरुषोत्तम सत्य त्रेतया द्वापर यन युगर तीन ठाकुर कह जाए नृसिंह सत्य युगर नृसिंह हूँ पुरुषोत्तम त्रेतया युगर राम हूँ पुरुषोत्तम एवं द्वापर युगर कृष्ण हूँ पुरुषोत्तम एवं कली युगर जगन्नाथ को पुरुषोत्तम रूप से एक अभिन्न कर दिगला कहीं नृसिंह को अर्थात जजाति केशरी कुलदेवता नृसिंह को आने पुरी से प्रतिष्ठा करने से क्षेत्र ना कि पुरुषोत्तम क्षेत्र पुराणकालिया बुढ़ा लोक पचारे से कहे कहे जगन्नाथ क्षेत्र को जाऊँगी पुरी क्षेत्र को जाऊँगी से कहे मुझे पुरस्तम जाऊँगी पुरुषोत्तम क्षेत्र को जाऊँगी तेणु पुरुषोत्तम क्षेत्र हूँ पुरस्तम नृसिंह ना अनुसार से क्षेत्र ना कि पुरुषोत्तम क्षेत्र तेणु ये तीन देवता हूँ एक अभिन्न तेणु शेष जुग हूँ कली जुग कली जुगर मध्य जगन्नाथ को पुरुषोत्तम रूप से पूजा उपासना करागला वैदिक धर्म रे ब्राह्मण्य धर्म रे नृसिंह सहित जगन्नाथ को जोड़ी दिया जाए नृसिंह बहु विधि विधान पुरुषोत्तम क्षेत्र में श्रीमंदिर
जोड़ी दिगला बामन जन्म नृसिंह जन्म एवं बहु अवतार को जोड़ी दिखाई कि बुद्ध कौन जिनस को रखा जाए ना क्या बुद्ध हूँ शत्रु कहीं ब्राह्मण्य धर्म शत्रु होंगे बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म को निपात कर ब्राह्मण्य धर्म सृष्टि होती कि जगन्नाथ बुद्ध हेले बुद्ध कौन जिन रखा चेष्टा कराए जहाँ भी काटि दि जा नवम अवतार बुद्ध से जगह बुद्ध को अपसारण कर जगन्नाथ को रखी दिगला किंतु एवं सत्य रही आपण मान को मोर विनम्र निवेदन पश्चिम पट मूल मंदिर पश्चिम भाग में आप देखिए पश्चिम द्वार पट आसिले आप सीधा अंसा करेंगे देखिए जे ध्यान बुद्ध मूर्ति अच्छा तेणु सत्य कौटि ना कौटि रही था सत्य पाताल फुटिकी दिने बाहर तेणु ध्यान बुद्ध मूर्ति मूल मंदिर पश्चिम पट कांत रही आप दयाक देखिले अनुभव करें बुद्ध आसिले ना से बुद्ध ये बुद्ध नुहंती आम कौन भिन्न बोली कह तेणु सत्य सब सत्य तेणु आपण मैने जो दश अवतार कथा प्रसंगे आपण मैंने जो प्रकार कथा जानते कि जगन्नाथ केवे अवतार नुहति जगन्नाथ होंगे अवतारी कृष्ण होंगे अवतारी से कृष्ण परवर्त रूप जगन्नाथ बोली कहगला जी कृष्ण सी हूं जगन्नाथ से माधव सहित जगन्नाथ को जोड़ दिगला माधव होंगे अवतारी अर्थात कृष्ण माधव जगन्नाथ ये एक अभिन्न से नीलमाधव सहित जगन्नाथ को जोड़ी दिगला किंतु कृष्ण पिंड आत्मा टी पोड़ा ना बोली दलपड़ा पिंड को जो भसे दिगला ता संपूर्ण दाह हम ना यू जना पड़ी जेहेतु मनीष रूप से कृष्ण आविर्भूत होते द्वापर जुगरे भितर जो परम ब्रह्म था परमात्मा से परमात्मा पोड़ा ना से परमात्मा स्वरूप को अनुभव करने परवर्त रूप जगन्नाथ सहित ब्रह्म को संस्थापन कर दिगला कहीं ब्रह्म न रही जन जीवंत भगवान हो पारे ना जीवंत ठाकुर हो पारे ना जी जीवंत हे ब्रह्म स्थापना कराए से आप देखिए जो मूर्ति पूजा होती मूर्ति दिए संजीवनी अर्थात जीवनी शक्ति दि जाए जो कहते चक्षु दान जीवनी शक्ति आवाहन कर मंत्र मध्यम निराग साकार प्रतिमाधर्मी मूर्ति से आवाहन कर दि जाए तेणु ब्रह्म संस्थापन भाई जो मटीर मूर्ति भितर यही प्रकार गोटे जीवंत रूप परिग्रह कराए धन्यवाद प्रोफेसर कानून गो सहित से प्रश्न टी थिला नवकलवर समय जगन्नाथ ब्रह्म किपरि स्थापन करा जाए ए संपर्क रे आपण कहिले आ गोटे प्रश्न अछि टिके आपण कहिबा चाहे ए जो ब्रह्म परिभ्राट हला बले 2015 नवकलवर बले कहउछन्ती एटी मु आपण मानगु टिके माने सूचै दवा को चाहे जे ब्रह्म को केबे दैतापति माने विभ्राट करिवेनि कहना से ज्ञानी बंधु कुटुंब एवं जगन्नाथ नवकलेवर पर दस एगार क्रियाकर्म करती दशाह क्रिया करती प्रेतकर्म करती अशौच कर्म अशौच पालन करती तेणु से जगन्नाथ को भारी श्रद्धा भक्ति विश्वास सहित मानती के ब्रह्म परिवर्तन ये प्रकार विभ्राट करेंगे ना आमर किसी लोक प्रकार सजमास पोक पकईदेला कले विरोधी गोष्ठी मैंने करदे प्रकृत ब्रह्म परिवर्तन राति 12 पर हवा कथा निशार्द रात्रि हवा कथा किंतु मूर्ति आपणकर मूर्ति या रात 3-4 होगा तार जो विधि विधान रही विधि विधान गुड़िक गोटे गोटे विधि विधान 2-3 घंटा लगे जी विधान विधि विधान अच्छी मूर्ति या 6-7 घंटा लगे तेणु 9-10 होगा मूर्ति परिकल्पना कर मूर्ति संपूर्ण कलेवर प्रस्तुत कर मंदिर भितर को आणले से 5-6 घंटा विलंब होता तेणु 2 बेले ब्रह्म परिवर्तन है पुराणा गोटे ब्रह्म आनी नुआ गोटे स्थापना कराला ये जो परिवर्तन है ये हूँ विधिर विधान ये परिवर्तन बोधे महाप्रभु चाहते कारण महाप्रभु न चाहते राति 12 पर निशार्धरे जो ब्रह्म परिवर्तन हवा कथा ता पर दिन 2 कहीं कराला बर्तमान युग हूँ मीडिया युग मीडिया तो से लोक भितर दैतापति निज भितर मीडिया छाड़देले ह्वाट्सअप कर मोबाइल छाड़देले ना लोक मैंने कि जानवर उपाय ना आगु अतीत कई जापार ना के ब्रह्म परिवर्तन हो एथर केमी जान पारे दिन 2 बेले ब्रह्म परिवर्तन है तेणु ये जो परिवर्तन रे विभ्राट घटी समय रे विभ्राट घटी किंतु ब्रह्म विभ्राट ही ना ब्रह्म को कई लुचेकि नहीं ना आपण मैंने देखी थे व्हाट्सअप भाइराल है जे जगन्नाथ महाप्रभु को ब्रह्म एभली क्या कली युग में मनीषर विचारधारा एत निम्नगामी महाप्रभु ब्रह्म को मध्य भाइराल कर दिया हूँ महाप्रभु कौन काठ कंडे महाप्रभु के काठ कंडे नुहति महाप्रभु ब्रह्म नहीं खेल खेल उचित नुहे महाप्रभुं ब्रह्म हूँ गोपनीय से ब्रह्म को कई देखा कथ नुहे से ब्रह्म को कई अनुभव करने कथ नुहे से ब्रह्म को देखीदे तो सब सरीगला
तेणु जो मैंने ये प्रकार करनम्र नवेदन से भाई केवे करूँ ना कहीं विनाश काले विपरीत बुद्धि जदि विनाश समय आम आसव तेल यपरीत जिनस मुंड को ढुक तेनाली महाप्रभु को नहीं कहीं खेल खेल उचित नुहे ये कली युगर ठाकुर को नहीं ये खेल खेल उचित नुहे बाप माँ सहित कहीं के थटा मजा करवा उचित नुहे जो मैंने आम जीवंत ठाकुर जो मान गर्भर औरसुर आम जन्म होते प्रति ए प्रकार मनोभाव रखा उचित नुहे तेणु जो 2015 नवकल समय जो प्रकार ब्रह्म विमान नहीं जो दारू चयन में जो फिक्सिंग है कहती क्रिकेट मैच फिक्सिंग हो दारू से फिक्सिंग है सब वार्ता प्रचार है से गुड़क सब करूँ ना आज्ञा जी कर दंड पाइब जी भूल कर से दंड पाइब कितु सतराचर जगत कहीं निंदा दब आम कहीं कथार मुंड खेल तेणु जगन्नाथ हूँ आम ठाकुर जगन्नाथ हूँ आम देवता यह काल पर देवता सी आम इष्ट देवता राष्ट्र देवता महादेवता नहीं कि आम ए प्रकार भाविबा उचित नुहे जहा हूँ ठीक हूँ जहाँ निर्देश रोचे इंगित रोचर विचार रोचे सी न चाहिए गचर पत्र हलब ना जहाँ मुझे टिके आगुरी कहती सर्वंग रहस्य पुरुषोत्तम देवो न जानाती कृत मनुष्य देवता मान जहाँ को जाना चेषा कर जानी पारिना रक्त मांस सामान्य मनीषटीए कम विषय जापर जो मैंने जाना चिंता करूँ वृथा आस्फालन रखत ना वृथा अहंकार रखत ना वृथा गर्व करूँ ना मुंती करदेली मुंती करदेली मुझ मो शरीर एका नुहे मुझ कह मो शरीर ता नुहे मो देह को बाधिला बेल जी कहीदे मुझ रागि जाऊँगी किंतु ये महाप्रभु जगन्नाथ कहते मु मो शरीर नुहे मुझे ब्रह्म मुझे सत्ता मुझे अंतर्मुखी चेतना मुझे आत्मा मुझे आत्मार मनीष मुठी शरीर नुहे इंद्रिय सर्वस्व भोग लालसाधारी मनीष नुहे मुझे रक्त मांस देहधारी मनीष ये देह आज अच्छी काले कि ना ये देह को नहीं ये गर्व करवा उचित नुहे ये शरीर को नहीं कि गर्व करवा उचित नुहे बर मुत्व मु सत्ता आत्मसत्ता मुझे से परम ब्रह्म मुझे से आत्मा मुझे जगन्नाथ स्वरूप मुझे जगन्नाथ अंश जो कथ भावी पंच सखा जुगर पांच कवि जो मानते जगन्नाथ महाप्रभु अंशावतार देखो ओडिया साहित्य में शारदा शंकर महाभारत और पंच सखा जुगर पांच जन कवि जो अच्युत अनंत दशवंत बलराम जगन्नाथ जो पांच जन जो कव्य को लिखी जाइंट हजार हजार संख्यार कव्य लिखी जाइंट जगन्नाथ आश्रम भागवत एवंधिया जातिर जीवन भेद एवं बंची भागवत जिते दिन पर्यटन जाति थी से दिन पर्यटन भागवत एवं अच्युतानंद पुण्य संगीता बंची रही थी उद्देश्य महाप्रभु परम भक्त उपासक सन्त साधक महापुरुष धन्यवाद धन्यवाद आनेक प्रश्न तो अच्छी आम सब प्रश्न नहीं पार्वानी तथापि मुझे दि तीनो प्रश्न पचार कह पिला मान को मनरे अनेक जिज्ञासा रही सांप्रतिक समय रे जगन्नाथ संस्कृति रो स्थिति रे किछि परिवर्तन घटी छि कि जदि हां तबे किपरि बंधु जग सबुति त परिवर्तन होउ छि सभ्यता बदले संस्कृति बदले सभ्यता ए परंपरा बदलिले सभ्यता बदलिबो संस्कृति बदलिबो तेणु ये जो परिकल्पना मुझे कहली वृक्ष पूजार खम्ब पूजा खम्ब पूजार दारू पूजा दारू देवता दारू उपासना दारू देवता जगन्नाथ ये हूँ मनीषकृत जो विधि विधान सब मनीष खंजी ये मनुष्यकृत बर्तमान ये करोन रथ निर्माण हूँ रथ जात्रा हम कि ना सन्देह रथ गड़ब कि ना सन्देह और दईतापति निजे कहते जदि ए बर्ष रथयात्रा न हो 12 वर्ष पर्यटन रथयात्रा हम ये सब कि ना ये सब मन कथा मनर गड़ा कथा तेणु ये मनीष भितर जेतेबले कौटी कौन किसी असुविधा अघटन घटला अकाले नियम नास्ती तेणु असमय सब पर विधि विधान परिवर्तन ज्ञानी यात्रा रे परिवर्तन अकाले नियम नास्ती वस्त्रा भाव सूत्र दान न्याय तेणु जेतेबले जहाँ दरकार से वर्तमान मंदिर भितर को आपण माने जाई परु नांदी अर्थात कौन जगन्नाथ मंदिर भितर महाप्रभु नांदी तेणु महाप्रभु विधि विधान होउची महाप्रभु दैनन्दिन नीति नीति होउची नीतिकांति होउची महाप्रभु से जो बड़ सिंगार धूप बड़ सिंगार बेस रात जोटाक सकाल धूप मैलम अवकाश युवा सब हूँ ये सब चली चलो से किसी परिवर्तन हम ना परंपरार किसी परिवर्तन हम ना विधि विधान किसी परिवर्तन हम ना कि जो भक्त लगी भगवान भक्त जोटी भगवान से नाम तिष्ठामि वैकुंठे योगिना हृदय नच मधुभक्ता जत्र गाती तत्र तिष्ठामि नायक ये कहार उद्देश्य हूँ भगवान जगन्नाथ सब कहते
भक्त जोटी मुझे जो भक्त नहांती श्री जगन्नाथ केमती रही जदि जगन्नाथ मंदिर भितर भक्त टे जीवना एकुटिया ठाकुर रत्न बेदी उपरे भगवान केते बसिबे आमे पूरा लॉकडाउन रे दी मास अढ़े मास घरे रही आमको केमती केमती लगुच आम कौच टे बुले आसवा टे बजार बुले आसवा हाट रू बुले आसवा टे सांग जा बुले आसवा टे आगर ताघर जा बुले आसवा तेनाली आम जमी गोटे जगह रही आमको भल लगुना महाप्रभु तो जगन्नाथ से ही जन मनीष ना तेणु सी केमती बिना भक्त रत्नवेदी एकुटिया रही खाली कौन खाया पीवा देदेले मनीष रही थी कारण सी जेहेतु जन मानववाद देवता मनीष पणिया रही तेणु ये लॉकडाउन समय रे वर्तमान जगन्नाथ जो भाई भाव में सेवक मान द्वारा उपासित होती सेवक मान दैनंदिन विधि विधान रीतनीति जो पूजा उपासना करा सत्य किंतु से भगवान खुशी हो नए कहीं भगवान हूँ भक्तर देवता तेरु भक्त को न देखने चल पारे मोर धारणा मोर विश्वास जे ये लॉकडाउन समय कोरोना समय सी जो जो भक्त मान श्रद्धार सहित विश्वास सहित भक्तिर सहित काय मन वाक्य डाकुंट कारण से डाकिले ही जाती कारण दासिया बाबरी नड़िया टे बढ़ेदेला कहीं से तो ये लोग नड़िया दौर क्या हाथ नड़िया ना तर कहीं नड़िया ने बंधु महांती खाइक मान भोक आउट पाउट हो सुना थाली भोग लगे महाप्रभु को सी महाप्रभु निजे आनिकी तेणु मोर धारणा यही दासिया बाउरी भाया भक्त सालभग भाया बंधु महांती भाया ये जो भक्त बर्तन कली जुगर यही दि हजार कोड़े अच्छा कोरोना समय अच्छा मुझे भावुची बोधे महाप्रभु पल बोधे भक्त पाक चली जाऊ विधि विधान परंपरा रही सत किंतु महाप्रभु जगन्नाथ ता भितर अच्छा बोली कहीं मोर विश्वास आसुना से भक्त पाक चली जाऊे कारण से भक्तर भगवान भाव को निकट अभाव को दूर धन्यवाद प्रोफेसर कानून गो आउ तीनोटी प्रश्न आम संक्षिप्त रे उत्तर दबा बहु पिला से प्रश्न पचार चंती तेनो मु ताकु पचारुची बहुत पिला से प्रश्न पचार चंती रक्तबाहु आउ पाताली माने आमे कहिबा जे जगन्नाथ केते थरा पाताली हे चंती से प्रश्न टी बहुत थरा आछे सोंदु मुख्यतः शोभन देवंक राजत्व काल रे बौद्ध विद्वेषी शशांक राजंक आक्रमण भय रे 144 वर्ष नवम शताब्दी 925 मसीहा पर्यंत ख्रीष्टाब्द पर्यंत 925 रु 144 माइनस कर देबे जा आला 781 ना 82 कोन होबो 71 82 रो हिसाब कर देबे सेइठु 925 पर 925 रु 950 होची सोमवंशी जजात केसरी जांको मादला पांदिरे द्वितीय इंद्रदुम्न द्वितीय इंद्रदुम्न बोली वर्णना कराइछि सेइ पर्यंत जो 144 वर्ष पाताली हेले ये पाताली काहीं केले सबुले गोटे भय थाए कारण सी थे बौद्ध देवता तेरु बौद्ध विद्वेषी कार्यकलाप को लोप करने जी आसब सी नेचुराली भय कर बौद्ध विद्वेषी शशांक राज आक्रमण भय रे शोभन देव राजत्व काल 144 वर्ष पाताली 925 रे उद्धार कलापर 925 रु 1368 पर्यंत 1360 पर्यंत या भितर महाप्रभु मंदिर उपर आक्रमण है कि महाप्रभु आक्रमण है ना से रथयात्रा बंद है ना कि पाताली है ना एवं ता परवर्ती समय बहुबार महाप्रभु पाताली एवं कौ कौ समय पाताली बापा देलु मत यहाँ मुझे आपदे से जो एवं मोर सूर्यप्रभार धारावाहिक बाहरी जे रथयात्रा बंद हेबार इतिहास जो रथयात्रा विभिन्न समय बंद हो रथयात्रा जो विभिन्न समय बंद होते मोगल पीरियड आप तुर्की आफगान आगल आ एवं ये जो समय सब जो बंद हो पाताली जो महाप्रभु बंद हो रथयात्रा बंद हो रथयात्रा बंद जो है केवल यहीशत्रु मान आक्रमण भय बंद विशेषकर अफगान एवं मोगल यही समय होती से समय महाप्रभु को मानने विभिन्न समय विभिन्न जगह पाताली कर विभिन्न समय रखी आप गोटे दिन उदाहरण देते आप जापरेंगे जो कौ समय कौन हो कौ समय कि भाव में पाताली कर रखी मुझे कही दे आप जानपर प्रथम आपणकर 1340 रु 1360 जो मान अफगानिस्तान अफगान
श्रीमंदिर आक्रमण श्रीमंदिर आक्रमण करना रथयात्रा बंद होना 1360 रु 1508 148 वर्ष पुरी रे महाप्रभु रथयात्रा बंद होना कि विपद पड़ना किंतु प्रताप रुद्र समय से चापरे बसईक चढ़ई गुहा पर्वत को लेकिन मोगल आक्रमण समय 1497 रु 1537 यही पीरियड भितर तापरे 1509 आपणकर बंग सुल्तान अलाउद्दीन हुसैन शाह सेनापति इस्माइल गाजी से ही समय चढ़ई गुहारे महाप्रभु को पाताली कराई 1560 रु 68 यही समय मुकुंददेव के राजत्व तेलंगा मुकुंददेव कहते कलापहाड़ आक्रमण जो होता से ही समय जगन्नाथ मंदिर उपर कलापहाड़ आक्रमण कर बहुत धर्मतुल कर कपिलेन्द्र के राजत्व समय जो सातटा हाथी पीठी जो सुना स्वर्ण अलंकार सब सुना रूपा हीरा नीला मोतीमाणिक आनी जहां समय बड़ तड़ू बेस होता बड़ सुना बेस होता आषाढ़ शुक्ल एकादशी रथ उपर जानते उत्तर पट गोटे कू अच्छी नाम सुना कू से अफगान मोगल आक्रमण समय काले बहिशत्रु मान लुटी नहीं जीवे से कू भर पकई दिया सुना गहना को सुना अलंकार को से कू भर पकई दिया से कूर ना सुना कू एवं ना रही सुना कू तारी पाखे गोटे शीतल ठाकुराणी अच्छा से कूर जल आसिक 108 गणा जल स्नान करती महाप्रभु जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा सुदर्शन चतुर्था विग्रह ता परवर्त समय आपणकर 1580 आप 1568 रु 1580 ये आसिक गड़ कुजंग कुजंगगढ़ विश्वर महांती महाप्रभु को रखी से मंदिर कर ब्रह्म पूजा पाते मंदिर पूजा मंदिर तैयारी ब्रह्म को रखिले परवर्त समय रथयात्रा है 1575 जुलाई मसरे आपणकर भोईवंश राजा प्रथम रामचंद्र देव भोईवंश राजा प्रथम रामचंद्र देव 1571 रु 1603 यही समय स्वप्नादेश गड़ कुजंग अच्छी मत आठ गोटे शालाखा कर शालाखा मान मूर्ति या मत प्रतिष्ठा कर 1500 कह जाए चकड़ा पोथी कौन 1575 पर आने कितनी कौन 1580 आने 1580 पर्यंत मोगल आक्रमण समय कलापहाड़ आक्रमण समय अराजकता थी मंदिर मंदिर भितर महाप्रभु आसी नते कौन मानते केतक ऐतिहास कौन 1574 कलापहाड़ आक्रमण भय सरला गड़क कुजंग उद्धार कर विश्व महांती को पौराणायक कले उद्धार कर नवकलवर कर प्रतिष्ठा कले आसला जे पुरुषोत्तम देव पुरुषोत्तम देव समय 1622 वर्ष राजत्व कले 1621 इस्माइल खाँ सेनापति मिर्जा खुरुम श्रीमंदिर उपर आक्रमण करते नहीं कि चौदोल मान परमेश्वर को चका छड़ाई चौदोल विजय कराई कपिलेश्वरपुर शासन पंचमुखी गोसाणी कपिलेश्वरपुर शासन आम जो षोल शासन रही षोल शासन कपिलेश्वरपुर शासन रखिले से बाहुड़ा विजय हेले 1601 मिर्जा खुरुम आक्रमण पूर्व महाप्रभु को कपिलेश्वरपुर पंचमुखी गोसाणी मंदिर को दिखाई ये गणागला 1607 तार 6 वर्ष पर 1607 से ही गजपति पुरुषोत्तम देव 14 अंक हासिम खा श्रीमंदिर आक्रमण करता सेवक मैंने परमेश्वर को लेकर खोर्धार गोपाल मंदिर विजय कराई महाराजा पुरुषोत्तम देव राजत्व 15 अंक अर्थात 1608 फेब्रुवरी मसरे बड़दोल विजय करते रथयात्रा होता आप देखु खोर्धार गोपाल देवल जो विजय करते समय से रथयात्रा होता कहा जाए बहुत समय रथयात्रा विभिन्न जगह ये आक्रमण भय 1610 हासिम खा मान 1507 रु 1610 तीन वर्ष पर 1610 मराठा राजपूत केशोदास मारू श्रीमंदिर आक्रमण भय गुंडीचा बाड़ी में महाप्रभु थे बाहुड़ा यात्रा बंद होता सेठी रही थे से महाप्रभु जन्मवेदी गुंडीचा मंदिर 8 मास रही थे आसी पार ना श्रीमंदिर को मदलापांजी कहे ये महाराजा जत्रीपणे केशो मारू आसी गुंडीचा जात्रा देखी दुई देवल धईला परमेश्वर गुंडीचा घरे विजय करते तीन रथे पोड़ी देला परमेश्वर को चौदोल विजय कराई कहारी कांदर मान कहारी कहारी कांदर बड़ देवल विजय कराइले देखो मंदिर रथ पोड़ी देला केमती भाव गुंडीचा जात्रा बंद होता कांधे सेवक मान कांधे गुंडीचा घर बड़ देवल को आसी तार वर्षक पर पुरुषोत्तम देव राजत्व काल 111 ख्रीटाब्दे टोडर मल्ल पुत्र कल्याण मल्ल जे कि ओडिशा सुबेदार थे
से खोर्धा आक्रमण करिकिरी राजा विरुद्ध युद्ध घोषणा करिकिरी हासिम खाँ इस्माइल खाँ एमाने लागिकिरी आपणकर मंदिर उपरे आक्रमण कले एवं कौन है ना मंदिर आक्रमण करके धनरत्न सब लुंठन करे जगन्नाथ रथयात्रा बंद कर दे से नुहे 1612 कल्याण मल्ल द्वितीय थर श्रीमंदिर आक्रमण कर सब मादलापांति लेखाई से महाप्रभु को लेकिन चिलिकार महिषानाशी जो कथा कहते पाताली कथा चिलिकार महिषानाशी गोपन कर रखिले महिषानाशी गुरुबाई गड़ द्वार देखी जाकि दधिभावन मंदिर गोटे गुरुबाई गड़ में जी दधिभावन मंदिर रखिले ये राजा पुरुषोत्तम देव समय रे राजा कल्याण मान राजा पुरुषोत्तम देव कल्याण मल्ल को युद्ध परास्त कर कटक पर्यंत तड़ीदे 1612 रथयात्रा से वर्ष ही ना 1613 रु 1616 पर्यंत ये 4 वर्ष श्रीक्षेत्र श्रीमंदिर रथयात्रा होतापर 1617 रथयात्रा है कारण से ओडिशार सुबेदार अभिज्ञ जे मकराम खाँ बा मुकराम खाँ जे कि थे ओडिशार गवर्नर मुजाम खाँ पुत्र से खोर्धा आक्रमण करी पूरी खोर्धा आक्रमण खोर्धा थी राजधानी ना तापर पूरी आक्रमण करती खोर्धा करके पूरी आक्रमण कला एवं आक्रमण करी कौन कला ना परमेश्वर को से खोर्धार गवपदर ठारणी गवपदर माणित्री खोर्धार माणित्री गवपदर ठार रखाई सुबेदार मकरम खाँ आक्रमण भरे सेवक मैंने महाप्रभु को लेकर भार्गवी नदी चिलिका दे भार्गवी नदी में चिलिका दे गुरुबारी गुरुबाई गड़ में किसी दिन रखी सेठारु बाणपुर सीमा अंतर्गत सालिया नदी मुहाण गवपदर ग्राम सीमार नई भितर चापर लुचाई रखी थे बुझिपार तेणु 1617 रु 1619 ये 3 वर्ष महाप्रभु रथयात्रा है 1620 श्रीक्षेत्र को फेरवापर रथयात्रा होतापर 1621 ओडिशार सुबेदार थे किए कहले अहमद बेग खाँ जे कि गवर्नर मिर्जा अहमद बेग खाँ नूरजहां पुतरा सी 1621 मंदिर आक्रमण कला 1621 आक्रमण कला से दक्षिण दक्षिण को महिम बाणपुर जाए नहीं गले माणत्री ग्राम से महाप्रभु रखिले से पुरुषोत्तम थे गजपति थे राजा 1621 मोगल सुबेदार अहमद बेग आक्रमण भय चिलिका बाट दे सेवक मैंने सालिया नदी मुहाण में अंधारी गड़े महाप्रभु को विजय करेंगे मार्क करते अंधारी गड़े से चिलिका कूल सालिया नदी मुहाण में अंधारी गड़े नहीं रखिले यही गड़ी चिलिका और समुद्र मध्यवर्ती गुंडूरी पदा से जगह ना हो गुंडूरी पदा थे महाप्रभु को लुचे रखिले तापर खोर्धार गड़ माणित्री को स्थानातर होते यही राजा पुरुषोत्तम देव पुत्र नरसिंह देव जहां समयकाल 1621 ख्रीटाब्दू 1647 यही समय से उद्धार कर आनी पुरी में प्रतिष्ठा कले ब्रह्म कौटि के क्षय ना ब्रह्म से रही 1621 ख्रीटाब्दे महाप्रभु ब्रह्म को उद्धार कर अंधारी महिम बा अंधार गड़ खोर्धा गड़ माणित्री को स्थानातर करग्रह कर पूजा पाइले से जगन्नाथ को परवर्त समय उद्धार कर जो समय जानते जगन्नाथ परम भक्त साल बेग भाव बेगे कही किणे घेनी जाऊच जगन्नाथ को आम्भे दर्शन करू का ये जो मोगल आक्रमण जो होता से मोगल आक्रमण समय साल बेग यही गोटे भजन टे गई से भगवान से भजन एवं हृदयस्पर्शी भजन एवं भक्तर भगवान प्रति जो भावावेग से भावावेग रोटे परम मुहूर्त आम से भजन भितर पाऊ महाप्रभु पाखे जाति बर्ण धर्म संप्रदायर भेदभाव ना कारण से भक्तर भगवान तेणु भक्त साल बेग जाति मुसलमान हेले से मानववाद मूर्तिमंत प्रतीक से प्रकृत भक्त महाप्रभु जगन्नाथ भक्त से समग्र विश्ववासी मानववादी चिंता चेतना को अनुभव कर देखापी पगल कृपा आशीष टे पाइबापी पगल तापर खोर्धा गड़ माणित्री माणित्री गड़ श्रीनगर रु महाप्रभु ब्रह्म से 3 वर्ष पूजा पाई से गड़ माणित्री माणित्री गड़ में तापर 1624 श्रीमंदिर को प्रत्यावर्तन कले 1624 आसला से ही वर्ष ठार नियमित रथयात्रा होपर आसिले 1624 रु 1627 पर्यटन श्रीक्षेत्र महाप्रभु अच्छा से रथयात्रा होपर आपणकर नरसिंह देव चतुर्थ अंक चतुर्थ अंक 1621 12 अंक हूँ 1628 मादलापांजीर बर्णा अनुसार 1628 ख्रीटाब्दे मोगल पातिशाह भयर
खुर्धा कटक रोटा कि गंजाम खुर्धा कटक कटक खुर्धा थी राजधानी कटक हूँ राजधानी खुर्धा कटक दे गंजाम मेर्दापिंडी आप जानते हैं एवं मेर्दापिंडी गोटे रही मेर्दापिंडी में 1628 पर्यंत महाप्रभु पूजा पाइले से समयटा हूँ किए ना शाहजदा सोहाकुली खाँ नवाब सोहाकुली खाँ समय 1628 ख्रीटाब्दे गंजाम मेर्दापिंडी में महाप्रभु को लुचई रखी थे 1629 पुणी महाप्रभु आसिले श्रीक्षेत्र प्रभु एवं से वर्ष रीतिनीति अनुसार रथयात्रा होती साल बेगं प्रभाव में 1691 पर्यंत आउ श्रीमंदिर उपर मोगल मान आक्रमण होना से माने दया देख आक्रमण करना 1692 प्रथम दिव्य सिंह देव जहां समय काल हूँ 1687-1714 ताँ राजत्व काल में बादशाह औरंगजेब विश्वस्त पदाधिकारी ता ना हूँ नवाब एकराम खाँ मन रखु नवाब एकराम खाँ 1691 ख्रीटाब्दे 1692 ख्रीटाब्दे प्रथम दिव्य सिंह देव राजत्व काल में नवाब एकराम खाँ श्रीमंदिर उपर आक्रमण कर खबर पाइबा सेवायत मान श्रीमंदिर बेढ़ा विमला मंदिर पछपटे महाप्रभु विग्रह को लेकर लुचाई रखी थे कह जाए जे ब्रह्म पदार्थ को लेकर विमला मंदिर पछपटे रखी थे बलभद्र माँ सुभद्रा प्रकृत विग्रह ब्रह्मगिरी गड़ कोकल कोकलगढ़ भगवती मंदिर को स्थानांतरित कर जानती जो विमला मंदिर पछपटे महाप्रभु ब्रह्म थी बाकी तीन देवता को नहींगले गड़ कोकल कोकलगढ़ ठाकुर मान नकली विग्रह या आणिकी श्रीमंदिर रत्नवेदी उपर रखिदेले कहना जो विग्रह शून्य हो तार भय तार सन्देह हम एकराम खाँ सन्देह हम जे महाप्रभु गले कड़े ये महाप्रभु को बोधे सेवायत मान कौन लुचे रखिंट तेणु नकली विग्रह गड़ कोकल या नकली विग्रह होता है ब्रह्म पदार्थ ना खाली जगन्नाथ विग्रह तेणु ये विग्रह को गोईठा मारिक देखला से खोजला रत्नवेदी रत्नवेदी रत्न कहीं देखा बेलू रत्न नहीं से भाई बोध रत्न खचित बेदी रत्न तो न पाइला गोईठा मारी मूर्ति को तले पकईदेला मान बाहर नहीं फोपाड़ी देला रत्न भंडार को लुट कला 52 भंडार रत्न भंडार रत्न भंडार जहाँ सब गोटे घाटे सब नहींगला कह जाए जो आम ओडार गजपति मान दाक्षिणात्य अभियान कर जो राजा मुकुट धनरत्न सब आणुते रत्न भंडार रखुते आक्रमण मोगल आक्रमण भय सुना कोह पक पक मान रक्षा करने कि रत्न भंडार भितर जहाँ थी ताकि उद्धार कर सब नहींगला सब एकराम खाँ एवं किसी जो पाइलानी तापर कौन कला तार सैन्य मान चम दौड़ी बांधिकी कटक बादशाह निकट को से जो मानने नकली विग्रह से नकली विग्रह को नहीं पठे से मंदिर चारिद्वार बंद कर सील करला कहीं या खोली पार कहला से ही समय जगन्नाथ जो रथ जात्रा स्नान जात्रा एवं अन्यान्य जात्रा पर्वपर्वाणी गुड़िक मंदिर भितर परंपरा क्रमे प्रतीकात्मक भाव में करा मन रखा बर्तमान जो प्रश्न आसूची वर्ष रथयात्रा हम कि ना अतीतर महाप्रभु श्रीमंदिर भितर रथयात्रा तेणु जदि श्रीमंदिर भितर रथयात्रा प्रतीकात्मक रथयात्रा कौट आप प्रश्न आसपे मन भितर प्रश्न आसपे जो कौ जगह रथयात्रा होता श्रीमंदिर आप जानते रत्नवेदी सामने जो भितर पोखरिया रही भितर पोखरिया जो अणसन समय महाप्रभु 15 दिन चिकित्सित हूँ ताकू लगिकी डाण पटे जो रत्न भंडार को रास्ता अच्छी तारी पाखे ऊपर को जीवा रास्ता अच्छी से काठर सिंहासन से काठ सिंहासन महाप्रभु नवजौवन बेस दर्शन करते हैं से महाप्रभु को धाड़ी पहंडी में जय विजय द्वार देकर आपणकर जो अच्छी कौटा जो गरुड़ स्तंभ से गरुड़ स्तंभ पछपटे जो द्वार अच्छी से भंड भोगमंडप द्वार से भोगमंडप द्वार भितर गोटे विराट भोगमंडप अच्छी जो भोगमंडप आपणकर जो अर्ण भोग से मानने लगी हुए से भोगमंडप महाप्रभु चारोटि विग्रह से 9 दिन काल पूजा उपास जगार जेहेतु से जगार होता एवं जदि कोरोना भाईरस आसे जदि ये प्रकार अघटन किसी हुए से जगार मध्य करदी प्रकृत रथयात्रा न हुए तेणु 1699 ख्रीटाब्दे आपणकर से जगार मंदिर भितर भाव भाव आपण मान 1700 जो अकबर मान आप यार औरंगजेब मृत्यु पर्यंत यही भाव में मोगल आक्रमण होता पर आपण किए आस मरटा मान आस इंग्रेज मान आस
वर्तमान पर्यंत 2020 पर्यंत या भितर जगन्नाथ मंदिर उपर आक्रमण हि नाही, केवळ 1866 जो नंगत बिक पडितला सेही समय बहुत किछ असुविधा हेतला, सेही समय रथयात्रा बंद हेइछि। किंतु मोगल पीरियड छाड़ी दिले, मोगल राजत्व काल छाड़ी दिले, महाप्रभु मंदिर उपर आक्रमण हि नाही। मरहट्टा माने इंग्रेज माने महाप्रभु से ख्रीस्टियान थिले मध्य, से माने विधर्मी थिले मध्य, से माने महाप्रभु को से माने भक्ति करिसंदी, श्रद्धा करिसंदी, विश्वास करिसंदी, महाप्रभु उपर किछ आक्रमण हि नाही कि महाप्रभु को पाताली करि रखा जाय। मोगल पीरियड रे विभिन्न जगह महाप्रभु को पाताली कर रखा जाय, खोर्धारे, चिलिका भितरे, गंजाम मेर्दापिंडी रे, एही भली पारिपार्श्विक परिवेश भितरे जो बाट नहीं महाप्रभु को दिने दि दिन भितरे निया जाई पारिबो, दोबंदा घाट रे निया जाई पारिबो, भार्गवी नदी नहीं निया जाई पारिबो, चिलिका कूले कूले निया जाई पारिबो, पारिकुद भितरे लुचेई रखा जाई पारिबो, एही भली भाव रे महाप्रभु को विभिन्न समय रे 32 स्तर महाप्रभु को पाताली कर रखा जाय। धन्यवाद प्रोफेसर कानन गो, प्रकृत रे बहुत प्रश्न थिला, किंतु आपण 5टा रे क्लास सरिया कथा आपण आहुरी 27 मिनिट अधिक क्लास नै छथि एवं पिला माने सुनु छथि एवं मु आपण को जणै दे पई चाहे जे पिला माने बहुत खुशी से माने आउ थरे आपण को सुनिया पई चाहु छथि। नाउ ये अधमर परम सौभाग्य परम सौभाग्य आपण मान को कृपा रु आपण मान को स्नेह श्रद्धा रु जगन्नाथ जगन्नाथ जगतनाथ जगन्नाथ महाप्रभु को जोडिले ये संपर्क। हां जेति की प्रश्न अछि प्रकृत रे आउ गोटे क्लास रा आवश्यकता अछि, खाली प्रश्न पचारिले मु उत्तर देबि, आउ किछि कहिबि नै नै नै। हां आजि आउ संभव नुहे, आजि संभव नुहे परवर्ती क्लास रे आपनकर अनुमति नै कि मु गोटे क्लास ठीक कला परे। आज्ञा प्रकृत रे तीनोटी स्तर रा प्रश्न आसीछि, गोटे साबर श्री क्षेत्र संपर्क रे, गोटे बौद्ध धर्म सहित जगन्नाथ संपर्क रे, एवं आउ गोटे ए जो रक्तबाहु ए जो इतिहास सहित मादला पंजी सहित जगन्नाथ संपर्क ए संपर्क रे। तेनो परवर्ती समय रे आमे आउ गोटे श्रेणी वर्चुअल क्लास आपन गोटारु आशा करबो। पिलान कहिबे जे मादला पंजी रो बुझले कि मादला पंजी रे जो जोदाति केसरी कथा कह जाय छि इंद्रदुम्न, एवं स्कंदपुरण उत्कलखंड रे जो इंद्रदुम्न कथा महाभारत इंद्रदुम्न, ये जोदाति केसरी एवं इंद्रदुम्न ये दुईटी को एक अभिन्न करिकरी यदि आपण माने त आलोचना भीतर टानिबे ताले आपणकर सब संशय दूर होई जीवो ना। परवर्ती श्रेणी रे आपण से कथा करि देबे, परवर्ती श्रेणी रे आपण 30-40 मिनिट नेबे ओ बाकी गोटे घंटा आमे पिलांको प्रश्न उत्तर दबा सब प्रश्न चाहू छी पिला मानकर जहां संशय अछि आमे दूर करिबा, से माने आपणक उपरे बहुत खुशी। ओडिशा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय तरफ रु मु आपनको बहुत बहुत कृतज्ञता जणाउछि। जगन्नाथ महाप्रभु ए विश्वविद्यालय को ए छात्र छात्री को ए संस्था सहित समग्र कार्यक्रम सहित जड़ित समस्त पदाधिकारी अधिकारी मानंकु मोर सभक्ति प्रणाम, एवं आपन मानंकर उत्तरोत्तर उन्नति कामना करूछि। महाप्रभु आपन मानंकु सुख सौभाग्य शांति भले रखंतु, आनंद रखंतु, वसुधैव कुटुंबकम भावधारा उद्बुद्ध होई ए जगतर कल्याण रे आपन माने व्रती रहंतु, एतिक मोर विनम्र निवेदन। आम संगरे बहु वरिष्ठ व्यक्ति अछंती ओडिसा रो ओडिसा बाहरो बहु व्यक्ति या सुनि छंती, समस्ते आपन को शुभेच्छा जणि छंती अभिनंदन जणि छंती। आम संगरे डॉक्टर सुनीति देवता अछंती, घनश्याम दीप अछंती, तांको उत्तर प्रम मध्ये आपन को धन्यवाद जणौ छी। मु निशांत पुरोहित, मिनती विश्वाल आमर वैषयिक परामर्शदाता सहायता प्रदान करछंती, आपनकर सुंदर पोस्टर तयारी करतले निशांत पुरोहित ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ କୃତଜ୍ଞତା ଅର୍ପଣ କରୁଛି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ କୃତଜ୍ଞତା ଅର୍ପଣ କରୁଛି, ଏବଂ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ଆପଣ ଆଉ ଥରେ ଭର୍ଚୁଆଲ କ୍ଲାସକୁ ଆସି ଆମ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀମାନଙ୍କ ସଂଶୟ ଦୂର କରିବେ। ଆଜିର କ୍ଲାସ ଏଇଠି ଶେଷ ହେଲା, ମୁଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଓ କୃତଜ୍ଞତା ଅର୍ପଣ କରୁଛି। ଧନ୍ୟବାଦ, ନମସ୍କାର ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ପୁଣି ଥରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ, ନମସ୍କାର। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସାର୍। ହେଇଗଲା, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସାର୍। ଆମେ ନିମିତ୍ତ ମାତ୍ର ବୁଝିଲେ, ନିଶାନ୍ତ ବାବୁ ଆସନ୍ତୁ ଆମେ କଥା ହେବା। ସୁନୀତ ମ୍ୟାଡମ୍ ଅଛନ୍ତି, କୁହନ୍ତୁ କୁହନ୍ତୁ କଣ କହୁଛନ୍ତି, କୁହନ୍ତୁ ଟିକେ କୁହନ୍ତୁ।
बहुत बढ़िया सर, चमत्कार लगला। मु तो पूरा से सुनला, पूरा चुपचाप सुन ली आरंभ से सब पर्यंत। आज हमर क्लास तो भी बहुत दीर्घ हो जाय छी, 5:30 पर्यंत लंबा आइ छी। आपण मानकर स्नेह श्रद्धा शुभेच्छा जगन्नाथ महाप्रभु आशीर्वाद सब किछि संभव हो गेला। मु निमित्त मात्र आज्ञा, मु रास्ता कडर साधारण मनुष्य छी, बुझले।